Rana Sahab ne keh diya, very warm welcome. We will be switching over from between English and Urdu today, whatever anyone feels comfortable with. So, khushamdeed sabko, aaj ki meeting mein, we have been looking forward to today's meeting. We have participants from 16 or 17 countries, so about 18, 20 different time zones, which is extremely nice. This program, today's program, is a joint effort between the New Women Connectors and Overseas Progressive Pakistanis. So we will be doing a kind of tag team thing today. We will be discussing a lot about untold truths on sexual harassment, the reasons behind the sexual harassment, and generally our attitude towards it. But let me just do a very quick introduction of Overseas Progressive Pakistanis, and after me, Anila will do the introduction for her organization, which is the New Women's Connector, as I said. OPP's purpose, we started this organization just over 4 years ago, and our basic really objective was to create consciousness and debate in the society here on the topics that really matter, the topics, the subjects which are taboo, which are not generally discussed and spoken. So we defined our purpose as OPP is a platform for the people of Pakistani origin to promote progressive values in a multicultural environment. Our vision statement, unity in diversity, and our mission is to strive to eliminate exploitation and discrimination through meaningful dialogues. Now, this is the introduction slide for New Women's Connectors. Anila, would you like to say something? Thank you, Bhatita. Hi, everyone. My name is Anila Noor, and I'm founder and managing director of New Women Connectors. New Women Connectors is a European level NGO, which is working connecting feminist approach with migration policies. Actually, coming from developing countries and South Asian culture, we felt there's a huge gap between policy debate. They are using just like their own lens, talking about migration on a European level. So we created this New Women Connectors, and we all are women coming from developing countries, and we are trying to change the perspective of policy and using inclusion rather than integration. And we are trying to give a community access to information, access to opportunities, by giving them this confidence that you are part of policy and how we can talk about policy, and these policies are for us and it shouldn't be without our engagement. And we are trying to amplifying the perspective of migrant and refugee, especially women living in Europe. And sometime because of digital technology, it's become like a global, we are trying to use intersectional feminism. We talk about anti-racism, we talk about human rights, and especially nowadays, because of COVID, we are trying to use. Hello? Yes, okay. So yeah. I'm really looking forward for this debate, and this is one of our living experience that sexual harassment is really important and sensitive topic, and how we can talk about it. Thank you so much, and I'm looking forward to host this panel discussion today. Thanks, thanks, Anila. Let's thank you very much. So this was really the brief introduction. Can we mute everyone who is not speaking? Or yeah, okay, thank you, thanks. So back to our topic after this very brief introduction. Let me start, please, to introduce the topic, starting with a kind of universally agreed or most commonly used definition of sexual harassment. It is any form of unwelcome sexual behavior, be it verbal, nonverbal, physical, or visual, that is offensive or humiliating or intimidating to another person. So this is really the general definition. And during the course of this discussion, I'm sure we will discover that we cross these red lines consciously or unconsciously every single day of our life. Again, moving on with the topic, sexual harassment, we may know or we may not know, even know, it can occur at any time, anywhere, in any location. It happens, as we know, in homes, in schools, in hospitals, in the buses, in madrasas, and even, believe it or not, even in graveyards. So it happens everywhere.
And it takes many forms, forms we don't even recognize. And they, and the sexual harassment events or incidents, they often go unnoticed because we don't even register them as sexual harassment. And because they are unnoticed and unrealized, they are mostly unreported. And I'm sure we will be talking at length about all those forms during our discussion. They are rooted into our traditions, into our culture, in our faith, and essentially in male self-perception, the self-perception men have generally created for themselves. It's a kind of bubble, their own world. Self-entitlement, they believe they are entitled, they have the right to have certain things. And the power relations and roles of both genders in the society, which leads to misogyny. And we have a terrible blame the victim attitude or culture, which is very generally, we all know when harassment or even more kind of incidents happen, the first reaction generally is tumne bhi kuch kiya hoga, tumne bhi kuch kaha hoga, acha kyun gaadi chala rahi thi, bahar nahi jaya karo, acha tumne kapde kaun se pehen rakhe the, tumko samajhne mein galti hui hogi. So we all try to find excuses and defend it, and in a way we negate what victim is saying. So this is we move to the next, and I would like to mention this quote from Mary Shelley. I think most of you are aware of it. So today's discussion is not really, there is a general fear, particularly among men, that the women are going to take over, they are tomorrow's men. And actually they are afraid of one fact, that what they do to women, they are afraid that women might end up doing this to them. So, but today's discussion or this whole movement is really not about having power over men, but this being themselves, that women can have their rights and they can be individuals which are respected for what they are. I said it takes many forms. You are aware of all these forms. And it is the perpetrators could be anyone. I mean, I don't need to read, you all know that. I mean, it could be from parent to partner, to boss, to coach, a friend, a neighbor, sibling. So there are so many people who in so many forms and so many manners is staying with the sexual harassment, who commit these acts. And so we are extremely lucky to have our four panelists today. You just saw them. I mean, fourth one will be joining us, Natasha, soon. We have honestly four absolutely outstanding, inspiring, and iconic personalities, and they have dedicated their lives, and some are committing at the beginning of their lives. They are committing their lives for the struggle for women. And we wholeheartedly support them, and we are absolutely grateful that they are here today. And please make most use of it, from their experiences, from their knowledge, what they can teach us, what they can tell us, and their experiences they can share us, and they can shame us, hopefully. I would be very glad to see that. Let me quickly introduce, and again, introduction of four wonderful ladies is a very challenging thing to do. Because they are, as I said, iconic icons for a struggle. Let me start with Menas Rehmanji. And she has done decades of work as a feminist activist for women rights, as I said, dedicated their lives. She has written extensively on women's and other socio-political issues. She got a friendship award from the Prime Minister of the People's Republic of China. And since 1993, she has been working as a development practitioner. Her areas of expertise and training and advocacy for women rights, human rights, and peace building. She has led the women team to the European Union to lobby for minorities and for women issues. Welcome, Menasji. Thank you very much. It's great to have you with us today. Our next panelist, I'm not saying second because they are all wonderful in their own right, is Tahira Abdullahji. Everyone, I think, is familiar with her face from several talk shows where she bravely takes on 3-4 men and they can't even find a place to hide. That's wonderful to see her in those shows and discussions. She's a human rights defender, social scientist in economic development, research and practitioner.
She works voluntarily for numerous trusts, civil society organizations, nonprofits, policy groups, and academic bodies. A strong supporter of extremism-free education. And she just mentioned she would like very much to talk about this unified curriculum. An easy access woman from rural areas, a tireless fighter and a strong voice against all kinds of gender violence. Welcome, Tairaji, and very proud to have you. And thank you for being with us today. Our next, I think one Taira would have been more than enough for today's discussion, but how fortunate you can get that we have two Tairas, and the second Taira is Dr. Taira Kazmi. Yeah, we keh rahe thi ke inko Minaz ji ne god le liya hai, so I think it's a wonderful thing to celebrate. She is a medical doctor, a columnist, author, and social activist. So this is really comes with a big package. Graduated from Fatima Jinnah Medical College in Lahore and won the Prime Minister's Gold Medal. Tairaji, I don't know whether winning Prime Minister's Gold Medal is a good thing, but nevertheless, you did it. You deserved it. She is specialized as obstetrics and gynecologist. She has served in different regions, different areas of Pakistan for last 18 years. She also super specialized or did another master from Maastricht University in the Netherlands. So people who say something in Dutch, be very careful. At present, she is working as a senior consultant gynecologist in Ministry of Health in Oman. And she, about a couple of years ago, started writing on social issues, gender discrimination, and health. And she has become very popular with her regular articles on Hamsab. I would highly recommend to read them. She has just published one book, which is Kamal Phool or Tilliyon Ke Pankh. And the second one is in progress. Tairaji, very welcome. And thanks to have you here at today's. Natasha is she there or not yet? Yeah, she has joined. Oh, she has joined. Very welcome, Natasha. She is the youngest of our panel, a 26-year-old feminist and an activist in making, to be honest. And she is a strong advocate for migrants and women rights in Italy and in Pakistan. She is a member of the European Network of Migrant Women and Radical Girls to promote the rights of women and girls. She volunteers in several local associations that promote the inclusion of economic migrants and asylum seekers in Italy. We know it's a very, very big problem in Italy, the number of migrants coming from everywhere on the boats. She is founder of Feminism Pakistan, a Facebook community that promotes feminism. So these are our four wonderful panelists today. And I will do also brief introduction of Anila Noor. Anila ji is our moderator today. She will be taking over after this slide, and she will take us through the discussion, and she will be the moderating it. Lastly, Anila, but definitely not least, Anila is a very, very, very impressive lady. Besides being founder of the New Woman Connectors, she is member of European Commission Expert Group on Migrants, Migrants View, co-founder of Global Independent Refugee Women Leaders and European Coalition. Anila Noor is a feminist thinker, TEDx speaker, and researcher based in the Netherlands. As an advisor and consultant, she works with different institutions on designing engagement projects related to inclusion and diversity. A former fellow of Open Society Foundation, a former member of European Migrant Advisory Board, EMEAB, Urban Agenda, and worked as a policy advisor on integration for the city of Amsterdam, where she did really an outstanding, amazing job. She graduated from Erasmus University in the Netherlands, and Anila Noor has presented working papers in academic dialogues and Oxford University, Bristol University, and Erasmus. So we have a fantastic lineup of panelists and the moderators. And over to you, Anila ji, to take us through the discussion with our. Thank you. Thank you. Bahut bahut shukriya.
जैसे कि शुरू में हमने कहा था कि आज की डिस्कशन हम इंग्लिश और उर्दू में रखेंगे और मैं कॉन्शियस चाहूंगी कि हम उर्दू में ज्यादा बात करें क्योंकि जब हम सेक्सुअल हरासमेंट की बात करते हैं इवन दिस वर्ड सेक्सुअल हरासमेंट इज वेरी इजी फॉर अस टू से इन इंग्लिश बट नॉट इन उर्दू. सो जो जिनसी हरासा तशद्दुआत या वाक्यात पाकिस्तान में हो रहे हैं और यहाँ पे हो रहे हैं हम रियली चाहते हैं कि हम उसको खुल के बात करें जो एक कड़वा सच है और हम खुद रियलाइज करना चाहते हैं कि ये कड़वा सच हमारे घरों में हो रहा है तो हम कितने खुद मजबूत हैं इसके बारे में बात करने के लिए और इसको देखने के लिए और इसको अनपैक करने के लिए. ये हमारी है. आई एम रियली रियली थैंकफुल मेरे जो पैनलिस्ट हैं लाइक मेहनाज रहमान उनके साथ औरत फाउंडेशन में काम किया. आई लर्न अलॉट फ्रॉम हर. ताहिर अब्दुल्ला आपसे मैं अभी तक बहुत कुछ सीख रही हूँ और डॉक्टर ताहिरा आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू रीड योर बुक एंड नताशा शी इज़ वन ऑफ माई अमेजिंग फेमिनिस्ट फ्रेंड. शी इज़ माई सपोर्टर एंड वी आर ट्राइंग टू चेंज द यूरोप विद द फेमिनिस्ट लाइन. थैंक यू सो मच. मैं अपनी पैनलिस्ट का बिल्कुल शुरुआत करना चाहूंगी क्योंकि हम सब उनको सुनने चाह रहे हैं लेकिन उससे पहले मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बयान करना चाहूंगी. पाकिस्तान में जब मैं पल भर रही थी 2000 की बात है जब मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी ओरिएंटल कॉलेज में और मैं मास्टर डिग्री के लिए जाती थी पंजाब यूनिवर्सिटी में पंजाबी डिपार्टमेंट में. वहाँ पे एक प्रोफेसर साहब से अब मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूंगी बल्कि मैं चाहती हूँ उनका नाम लूँ लेकिन फिर भी नहीं लेना चाहूंगी. हमारे ओरिएंटल कॉलेज में जो लोग जानते हैं जिस तरह की इन्वायरमेंट है पंजाबी डिपार्टमेंट में हम वहाँ जाते थे. मैं तब उस जमाने में 20 साल पहले की बात है काफी जवान थी एक यंग एज होती है आपको नहीं पता होता क्योंकि सेक्सुअल हरासमेंट के बारे में आपके घरों में नहीं बताया जाता कि किस तरह के एक्शन हो तो आपने कैसे रिएक्ट करना है. दैट प्रोफेसर डिड अ वेरी स्ट्रेंज थिंग टू मी. ही केम ऑन माई बैक एंड किस मी ऑन माई चीक एंड आई वॉज इन शॉक एंड आई डिडेंट टेल एनी वन. आई डिडेंट टेल येट. लाइक रिसेंटली जब ये सेक्सुअल हरासमेंट के ऊपर बात हो रही थी कि हमने ये करना है देन आई रियलाइज इट वॉज हरासमेंट. इट वॉज एक्सट्रीम हरासमेंट. आई डिडेंट रिपोर्ट इट बिकॉज मेरे घर में किसी ने मुझे बताया ही नहीं था कि इस तरह की जब हरकत हो आपके साथ या कोई ऐसा कोई काम करे तो आपने कैसे रिएक्ट करना है उसके बारे में कैसे रिपोर्ट करना है. मेरा क्या रीज़न है ये बताने का कि आज के जो पैनलिस्ट हैं उनसे मैं चाहूंगी कि वो जब बात करें और हमारे जो मर्द हजरात हैं जो यहाँ पे बैठे हैं वो सोचें कि उनकी बेटियाँ उनकी माएँ उनकी बहनें उनकी बीवियाँ जब ऐसे हालात कर से गुजरती हैं क्या उन्होंने उसके बारे में उन्होंने कॉन्फिडेंस दिया हुआ है क्या वो इज रेडी हैं टू लिसन टू देम. ये एक बात. दूसरी बात हम खवातीन क्या हम जानती हैं कि इस तरह की हरकत इस तरह के रिएक्शन जब हमारे साथ होते हैं हाउ टू रिएक्ट. बिकॉज अभी तक मैं खुद बड़ी परेशान हूँ कि मैंने क्यों नहीं रिएक्ट किया मैंने क्यों नहीं रिपोर्ट किया. ये सारी वजूहत और क्यों और कैसे कि हम चाहेंगे हमारे पैनलिस्ट इसके ऊपर बात करें. आई विल गो स्टार्ट विद माय फर्स्ट पैनलिस्ट हु इज ताहिरा अब्दुल्ला एंड यस्टरडे आई वाज ट्राइंग टू ट्वीट एंड आई ट्वीट माई सेल्फ यस्टरडे ताहिरा साहिबा की फेमिनिस्ट कोई तंजीम नहीं है ये है ये एक नुक्ता नजर है ये एक ऐसा इनकलाबी नजरिया है जो कि समझता है कि औरत भी इंसान है. शुक्रिया बहुत बहुत ये करने का. इसके लिए मैं चाहूंगी कि आप शुरू करें लेकिन मैं आपको कुछ सवाल करना चाहती हूँ आपसे ताकि हम ज्यादा से ज्यादा अनपैक कर सकें इस सोच को. तो मेरा पहला सवाल आपसे है कि जिनसी हरासनी जो सेक्सुअल हरासमेंट है अक्सर हया और गैरत जैसे तस्वरात के साथ जो जोड़ दी जाती है और इस ख्यालात को आपके ख्याल में इसकी क्या वजूहत है इसकी क्या बुनियाद है और क्या गरीब मिडिल क्लास अपर क्लास इस हया और गैरत जैसे तस्वीरात को मुख्तलिफ समझते हैं या इनके लिए मफहूम सब एक जैसे हैं. सो ताहिर अब्दुल्ला मैं चाहूंगी कि आप अपने ख्यालात इसके बारे में इशार करें देन ओवर टू यू. थैंक यू. सबको मेरी तरफ से सलाम. ओपीपी और न्यू वेमेन कनेक्टर्स को बहुत बहुत का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ क्योंकि ये एक नहायत अहम मौजू है और आपने न सिर्फ ये कि पाकिस्तान से लोगों को बल्कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक से लोगों को आज जमा किया है यहाँ शरीक हैं और मुझे ये देखकर खुशी हो रही है कि आम तौर पर औरतों के इश्यूज़ के ऊपर औरतें अंग्रेजी जबान में बोलते हैं प्रीचिंग टू द कन्वर्टेड. ज़्यादातर औरतें औरतों से गुफ्तगू कर रही होती हैं जो कि पहले से ही हम जानती हैं
कि हम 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 सेक्सुअल हरासमेंट है क्या चीज और हम किस तरह इससे जिंदगी भर गुजर चुकी हैं। और आम तौर पर मर्दों से जब मैं यहाँ प्रेजेंट कंपनी एक्सेप्टेड आई एम नॉट वांटिंग टू ब्लेम एनीवन पॉइंट टू एनीवन फिक्स एनी काइंड ऑफ ऑब्लिगेशन ऑन एनीवन आई एम स्पीकिंग जनरली कि जब हम गुफ्तगु करते हैं तो कहते हैं मैं कैसी बातें कर रही हैं, मेरे तो घर में माँ है बहन है बेटी है और अब आहिस्ता आहिस्ता बीवी का भी जिक्र आने लग गया, शुक्र है बीवी का भी जिक्र आना, थैंक यू। हमारे घर में तो औरतें हैं, हमारी माएं बहनें बीवियां बेटियां, हम कैसे इस तरह की कोई गलत काम कर सकते हैं। हुजूर आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहूंगी, एक बहुत मशहूर गीत था जिस किसी फिल्म में भी इस्तेमाल हुआ था और फिर अक्सर 8 मार्च को या 12 फरवरी को पाकिस्तान टेलीविजन ने अपना लिया है इसको, हम माएं हम बहनें हम बेटियां कौमों की इज्जत हमसे है। तो हुजूर पहला सवाल आपने मुझसे सवाल किया है अनीला साहिबा, लेकिन मैं चाहूंगी कि मैं भी कुछ सवाल टेबल पे रख दूं और फिर हम लोग सोचें और सेल्फ रिफ्लेक्ट करें, थोड़ी सी इंट्रोस्पेक्शन की भी जरूरत है। अगर औरतें माएं बहनें बीवियां और बेटियां हैं और अगर कौमों की इज्जत उनसे है, अव्वल तो मैं शदीद खिलाफ हूं इस गीत के, तो मेरा पहला सवाल ये है हमारी इज्जत किससे है, हमारी इज्जत कहाँ है, कौन हमारी इज्जत करेगा, कहाँ से हम लाएंगी वो इज्जत वो एहतराम वो म्यूचुअल रिस्पेक्ट। एक तरफ यक तरफा इज्जत और एहतराम कोई चीज नहीं होती, इज्जत और एहतराम वो चीज होती है जो कि बाहिमी हो, दो तरफा हो, दो हाथ से ताली बजे, इट टेक्स टू टू टैंगो। तो लिहाजा मेरी इज्जत कहाँ है, आपने हया और गैरत का जिक्र किया तो ये तो बड़े मुश्किल अल्फाज हैं और आपके पास वक्त कम मुकाबला सख्त, मौजू मुश्किल तरीन जो सवाल मुझसे किया गया है। हया एक निहायत सब्जेक्टिव चीज होती है, ये इट इज इन द आई ऑफ द बिहोल्डर, कीट्स ने शायद कहा था मुझे क्योंकि शायरी और अदब बहुत ज्यादा नहीं आता, द ब्यूटी लाइज इन द आई ऑफ द बिहोल्डर। तो हया आपकी आंखों के अंदर और आपकी नजर के अंदर होती है। मैं 7 बुरकों में शटल कॉक पहन लो, अबाया पहन लो, निकाब पहन लो, हिजाब पहन लो, बुरका पहन लो, चादर पहन लो, सर ढक लो, हर चीज कर लो और फिर भी अगर अगर मेरा रवैया मेरा किरदार मेरे अपने आंखों में मेरी अपनी नजर में वैसा ना हो जैसा कि मैं चाहती हूं तो दूसरे की नजर में भी। अब मसलन कहा जाता है कि तवायफे हैं उनकी तो कोई इज्जत नहीं है, उनका कोई एहतराम नहीं है। लफ्ज तवायफ जो है वो हमारी जबान में हमारी तहजीब में हमारे रस्म और रिवाज में हमारी सोच में हमारी फिक्र में एक गाली है और मैं कहती हूं कि तवायफ होना कोई गाली नहीं है, कोई बेइज्जती नहीं है, एहतराम के काबिल है। सवाल मैं आपके आपसे ये पूछना चाहती हूँ, आपके तवस्सुत से तमाम हाजरीन और शुरका से पूछना चाहती हूँ, मौजिज हुजूर उस तवायफ के पास जाता कौन है, वो शुरका वो शुरफा वो लखनऊ के नवाब जिनकी तालीम और तरबियत खत्म पूरी मुकम्मल नहीं होती थी उस वक्त तक जब तक वो किसी तवायफ के कोठे पर ना चले जाएं। तो ये जो हया का जो लफ्ज है ये एक प्रॉब्लमेटिक टर्मिनोलॉजी है, व्हाट इज हया फॉर वन विल बी बेहया फॉर अनदर। एंड देयर वाज समवन हु सेड टू मी इन पब्लिक लाइव कि बेहया औरतों को मैं बेहया दिखाता हूं, मैं उनको बेनकाब करता हूं। हुजूर आपको इजाजत किसने दी कि किसी भी औरत को हयादार या बेहया या बाहया कहें, आप होते कौन हैं?
और एक और सवाल मैं उठाना चाहती हूँ, इसका ताल्लुक गैरत से भी है, तो आपका दूसरा सवाल भी इसके अंदर आ जाएगा कि ये जो अल्फाज हैं इज्जत, गैरत, हया, कौमों की इज्जत हमारी माओं, बहनों, बेटियों, बीवियों से है, हुजूर ये जो अल्फाज हैं ये सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ, मैं दोबारा से बारा कहना चाहती हूं बहुत जोर देकर, विद अ लॉट ऑफ स्ट्रेस एंड एम्फेसिस, ये औरतों के जिस्म से शुरू होकर औरतों के जिस्म पर क्यों खत्म हो जाते हैं? मर्दों को क्या हुक्म नहीं दिया गया था? आप लोग याद कीजिए कि अपनी निगाहें मॉडेस्टी में नीचे रखो। ये मैं अंग्रेजी तर्जुमा जानबूझ के कर रही हूं क्योंकि मैं ना अरबी में बात करना चाहती हूं और ये बात मैं ना उर्दू में बात करना चाहती हूं, ना किसी और जबान में बात करना चाहती हूं। वेयर हया एंड मॉडेस्टी एंड रिस्पेक्ट इज बीइंग linked to only to women's bodies. Why have men forgotten an injunction that was made 1400 and some years ago? Apni nigahein modestly neechi rakho. To ek dafa main, aapne apni kahani, aap bahut bahadur khatoon hain Anila sahiba, aapne apni kahani Punjab University ke Oriental School of Oriental Studies ke bare mein bata di. Aaiye main bhi batau. Main Islamic University mein gayi thi lecture ki khatir, to gaadi park ki car park mein bhaga ek shakhs aaya, chaukidar tha wahan par, kehne laga sar dhako, ना आप ना सलाम, ना वालेकुम सलाम, ना आप ना जनाब, ना कुछ, तुम सर ढको। मैंने कहा जी क्यों? बहुत पोलाइटली, बहुत शाइस्तगी के साथ, नर्म और मुलायम लहजे में मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं क्यों सर ढकूं? क्योंकि तुम्हारा सर ढका हुआ नहीं है, एंड ही यूज द वर्ड नंगा है, ये मैं वावेन में बोल रही हूँ कोटेशन मार्क्स में, तुम्हारा सर नंगा है। तो मैंने कहा कि अगर मुझे लगता है कि आपने कुरान ना अरबी में पढ़ा है, ना तर्जुमे के साथ उर्दू में, ना किसी और जबान में पढ़ा है, क्योंकि अगर आपने पढ़ा होता तो आपको पता होता कि आपकी निगाहें नीची होनी चाहिए थी, आपको नजर ही ना आता कि मेरा सर ढका हुआ या नहीं ढका हुआ, आपको पता कैसे चला कि मेरा सर ढका हुआ या नहीं ढका हुआ? तो ये तो हया की बात हो गई। गैरत, I don't know how much time I have, Anila, मुझे प्लीज थोड़ा सा वार्निंग दे दीजिएगा। जहां तक गैरत की बात है, ये एक निहायत प्रॉब्लमेटिक, एक बहुत मुश्किल एक मसला है हमारे मुल्क के अंदर, क्योंकि गैरत के नाम पर औरतें, मर्दों की गैरत के नाम पर औरतें कत्ल कर दी जाती हैं, बच्चियों को बदले सुलह में दुश्मन कबीले को दे दिया जाता है। आपको एक कहानी सुनाऊं, मैं नाम नहीं लूंगी, आपने भी नाम नहीं लिया, मैं भी नाम नहीं लेती, चलें थोड़ी सी पर्दादारी कर लेते हैं, हालांकि दे डोंट डिजर्व इट, बट लेट्स, वी आर बीइंग मैग्नानिमस, वी आर बीइंग काइंड, वी विल नॉट नेम देम। आपने नहीं किया, मैं आपके आपके पीछे पीछे चल रही हूं। एक कबीला है जिस दूसरे कबीले के एक शख्स ने इस कबीले के एक बहुत बड़े सरदार के कुत्ते को गलती से कत्ल कर दिया। आपको पता है कि गैरत का सवाल था बदले सुलह में एक मरे हुए कुत्ते के ऊपर, एक मरे हुए कुत्ते के ऊपर 15 कमसिन बच्चियां बदले सुला में गैरत के इफ्स में उस दुश्मन कबीले को दे दी गई। ये पुरानी बात नहीं कर रही हूं, ये कोई 12 साल पुरानी बात है, मेरे लिए तो वो कल की बात लगती है, जो यहाँ पर नौजवान हमारे साथ शामिल हैं उनके लिए 12 साल पहले बहुत पुरानी बात होगी, लेकिन मैं नाज जानती है मैं किसका जिक्र कर रही हूं, नाम नहीं लूंगी। तो अगर
वक्त की बात करनी है, कदर की बात करनी है, औरतों और लड़कियों की वक्त और कदर, गैरत के नाम पर, बदले सुलह के नाम पर, जब हमें भेड़ बकरियों की तरह, आलू प्याज की तरह, जब हमें खरीदो फरोख्त किया जा रहा होता है सुलह के तौर पर, बिल्कुल माल की, माल मवेशी की तरह दे दिया जाता है, और फिर जब हम दुश्मन कबीले में पहुंचती हैं या दुश्मन खानदान में पहुंचती हैं, तो जो हमारे साथ जिंदगी भर सलूक होता है, खुदा की पनाह है, वो बयान से बाहर है। आपने मुझसे बहुत सारे सवाल एक एक करके पूछ लिए, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ी सी बात को जरा वसी करना चाहती हूँ, हया और गैरत से आगे। भट्टी साहब ने अपने इब्तदाई कलेमात में मेरी शैली का अंग्रेजी एक कोटेशन सुनाई हमें, तो भट्टी साहब बहुत इज्जत के साथ, बहुत एहतराम के साथ और बहुत इंकसारी के साथ मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेरी शैली ने अंग्रेजी में गुफ्तगू की थी। हम अगर इसका तर्जुमा, लिटरल तर्जुमा नहीं, अगर अपनी, अपने अंदाज से लाइसेंस, पोएटिक लाइसेंस लेकर अगर हम इसका उर्दू में तर्जुमा करें, तो वो बनता है मेरा जिस्म मेरी मर्जी। जी बहुत थैंक यू सो मच ताहिरा जी, थैंक यू सो मच। आपने बहुत इंपॉर्टेंट बात की कि हमारी इज्जत कहाँ है। हम हवातीन जो यहाँ पे बैठी हैं, जो हमेशा महसूस कर रही हैं कि हमारी इज्जत हमें नहीं दी जा रही, हमें लड़ना पड़ रहा है, इसलिए हम कह रहे हैं मेरा जिस मेरी मर्जी। बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं चाहूँगी अपने नेक्स्ट पैनलिस्ट को, महनाज रहमान, जैसा कि मैंने पहले जिक्र किया, मैंने इनके साथ 2012 और 2013 में और फाउंडेशन में काम किया, और महनाज मैंने विटनेस किया है आपकी जद्दोजहद इन सारी औरत के लिए, औरत के हकूक के लिए, इनके कवानीन के ऊपर इनके लिए अभी तक बहुत जद्दोजहद हो रही है। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि औरतों के हकूक और तहफ़ के लिए कई कवानीन मौजूद हैं, और मुझे मालूम है, हमने देखा है आपको पिछले कई सालों से आप उनमें, उन कवानीन को बनाने में आपने बहुत लंबी जद्दोजहद की है, तो इन कवानीन को नाफिज करने के लिए अदारे क्यों नहीं कामयाब हो रहे, क्या वजूहत है? द इम्प्लीमेंटेशन इज स्टिल बिकमिंग लाइक सो डिफिकल्ट। इम्प्लीमेंटेशन तो एक तरफ, बल्कि लोगों को इसके बारे में मालूम भी नहीं है, उनका रवैये, उनके जाती रवैये इसके, इन कवानीन के मुतालिक संजीदा नहीं है, वो इन कवानीन को एज अ कानून, एज अ लॉ नहीं लेते, तो इसकी क्या वजूहत है? तो मेहनाज जी, हम आप चाहेंगे कि आप इसके बारे में अपने कुछ इजहारात कीजिए। शुक्रिया। ये जो सवाल है इम्प्लीमेंटेशन का, ये हमसे हर जगह पूछा जाता है और हम पे तंकीद भी होती है इस हवाले से कि भाई आप लोग लॉबिंग करके कवानीन बनवा देते हैं लेकिन भी वो इम्प्लीमेंट नहीं होते। तो उसके पीछे सिर्फ एक वजह नहीं, बहुत सी वजूहत हैं। हमारा जो सोशल सेटअप और हमारा जो तबकाती निज़ाम है, इसमें तो यही है ना कि अगर आप एलीट क्लास से हैं, अगर आप अमीर तबके से हैं, तो आप कोई भी जुर्म करें आप बच जाते हैं, और जो गरीब है उस पर सारे कवानीन लागू होते हैं। तो ये तो जनरल वो ट्रेंड है हमारी सोसाइटी का, जिसका सिर्फ ये हमारे औरतों के कानून से ताल्लुक नहीं, बल्कि हर कानून में गरीब फंसता है और अमीर जो है वो निकल जाते हैं, बच जाते हैं। अभी मतलब हजारों मिसालें दी जा सकती हैं, मैं नहीं दूंगी, लेकिन ये क्योंकि जो आज का टॉपिक है वो मैं उसी पे फोकस करना चाहूँगी कि पाकिस्तान में जो जिनसी हरासानी प्रोटेक्शन अगेंस्ट सेक्शुअल हरासमेंट एट वर्क प्लेस का कानून जो बना है, तो उसके पीछे भी एक लंबी हिस्ट्री है। मतलब 2010 में कानून बना और 2001 में, यानी कि 9-10 साल पहले उस पर काम शुरू हुआ था। तो 10 साल तक कोशिश की है, आशा एक अलायंस बना था, अनिलक और अतायरा अच्छी तरह जानती हूँ, अलायंस अगेंस्ट सेक्सुअल हरासमेंट एट वर्क प्लेस। तो अगर उसमें जो जिस तरह से सफर आगे बढ़ा है, अगर हम उसको थोड़ा सा देख लें कि उसमें देखिए, हरासमेंट का जो पहला यानी पहला स्टेप होता है, जिसे बिल्कुल इग्नोर किया जाता है और जिसे मर्द अपना हक समझते हैं कि ये मतलब ये तो कोई मसला ही नहीं है, वो है घूरना। घूरना, क्योंकि देखिए घूरना जो है वो हरासमेंट की पहली शक्ल है। और मैं आपको बताऊं कि 2001 में मैं एक बहुत मशहूर यूनिवर्सिटी के अदारे में काम कर रही थी उस वक्त,
तो वहां मतलब असातिज़ा और पीएचडी स्टूडेंट्स होते थे जिनको हम ट्रेनिंग देते थे। तो वहाँ ये 2008 की बात कर रही हूँ, तो वहाँ ये एक सेमिनार होते थे, तो उसमें उन्होंने पूछ रहे थे कि भी हरासमेंट को डिफाइन करें, क्योंकि जब तक लॉ नहीं बना था तो वो लीगल डेफिनेशन एज सच नहीं आई थी। तो उसमें मैंने कहा कि अगर कोई मर्द किसी औरत को घूरता रहता है और वो औरत अनकम्फर्टेबल होती है उसके घूरने से, तो मेरे नज़दीक वो हरासमेंट है। तो आप यकीन करें कि पीएचडी के स्टूडेंट देवर फ्रॉम मॉडर्न अपर अर्बन क्लास, और उसने मतलब कि कैसी बात करती, मतलब घूमने तो मर्दों का पैदाइशी हक है, तो यानी। लेकिन मैं समझती हूँ कि लड़की जो सबसे पहले जो बाहर निकलती है, एक अर्बन खासतौर पे एजुकेटेड फैमिली की लड़की, और जो बाहर निकल के उसकी जो पहली हरासमेंट होती है वो घूरने की होती है। फिर अगेन क्योंकि ये एक तबकाती माशरा है, तो जो लोअर मिडिल क्लास की लड़कियां हैं या मिडिल क्लास की लड़कियां जो बसों में सफर करती हैं, तो उनको भी जो दूसरी हरासमेंट होती है जो बसों में, उनको एक तो उसमें इतने वल्गर गाने लगे होते हैं, और वो जो मतलब रवैया होता है जो कंडक्टर का और उसका, के घुस छूने की कोशिश करना, और फिर जो औरतों के पार्टीशन होता है औरतों के कंपार्टमेंट का, उसके पीछे से मर्द हजरात या तो अपना पैर उधर रख के औरतों की सीट पे अपने अंगूठे से टच करने की कोशिश कर रहे होते हैं या उंगलियों से कर रहे होते हैं, मतलब उनको कोई इस मामले में शर्म गैरत जो नहीं आती। तो ये दूसरा होता है। और उसके बाद जब अगर आप मुलाजमत पेशा करें, तो फिर उसमें भी फिर तबकाती मसला आता है कि जो फैक्ट्रियों में काम करती है ना, गारमेंट्स फैक्ट्री में, इसमें तो वहाँ आमतौर पर सुपरवाइजर मर्द होते हैं, तो फिर उनकी हरासमेंट जाहिर है कि उस क्लास के लेवल की होती है। और अगर वो अपर मिडिल क्लास की हैं और वो कॉरपोरेट के सेक्टर्स में जा रही हैं, अच्छे दफ्तरों में जा रही हैं, तो वहाँ फिर उस तरह के चले लंच कर ले मेरे साथ, चलें आज चाय बाहर चल के पीते, इस तरह से शुरू होता है मामला। क्योंकि वो लोग ये समझते हैं कि अब ये निकली हैं मुलाजमत करने, तो दे कैन टेक एडवांटेज, और ये तो मॉडर्न है, इनको क्या हुआ, अब ऐसा चली जाएंगी, तो इस तरह से बातें शुरू होती। तो सिविल सोसाइटी ने, और मुझे खुशी है कि उसमें मर्द भी शामिल थे, करामत यहाँ मौजूद है हमारे साथ, पायलर या आशा का जो नेटवर्क था उसमें पायलर भी शामिल था। तो ये जो हम सिविल सोसाइटी का ये अलायंस था, इन लोगों ने सबने रियलाइज किया कि अब इन चीज़ों को खत्म करने के लिए या कम से कम इनका मुकाबला करने के लिए कानून बनना चाहिए। तो फिर 9 साल तक की ये जिद्दोजहद हुई, 2001 से शुरू हुए थे ये लोग, और बीच में पॉलिसी बनवाई, पॉलिसी पे भी कोई खास अमल दरामद नहीं हुआ, फिर बहरहाल फाइनली 2010 में कानून बन गया। और मैं समझती हूँ कि दूसरे कवानी के मुकाबले में, और मैं इसका क्रेडिट फौजिया सईद को भी दूंगी, क्योंकि उन्होंने इसमें, यानी अगर इस किसी एक शख्स ने बहुत ज्यादा काम किया तो वो फौजिया सईद थी, और उसके साथ हम सब सिविल सोसाइटी वाले शामिल थे, लेकिन वी शुड गिव द क्रेडिट वेयर क्रेडिट इज ड्यू। तो आई रियली अप्रिशिएट फौजिया सईद फॉर हर एफर्ट्स कि उन्होंने इस मसले को उठाया, बल्कि उन्होंने इसको एक जाती जिद्दोजहद भी बना लिया था। मुझे याद है 95 में न्यूज में एक मजमून छपा, द न्यूज जो अखबार है हमारा, के अकवामी मुत्तहिदा के एक अदारे में एक साहब ने एक्चुअली फौजिया सईद के साथ हरासमेंट की थी, और फिर जो उनकी जिद्दोजहद वहां से शुरू हुई उसमें फिर हम सब उनके साथ शामिल हुए और चले, क्योंकि वो फिर पहली खातून थी जिन्होंने हिम्मत की और बोल्डली बताया। जैसे आज अनिला ने बताया, आज से 10-20 साल पहले कोई तस्वर भी नहीं कर सकता था कि वो एक पब्लिक फोरम पे एक पाकिस्तानी लड़की इस तरह से बताएगी कि मेरे, हालांकि हुआ तकरीबन सभी के साथ कुछ ना कुछ हुआ होता है बचपन से लेके अब तक तो, लेकिन वही कि लड़कियों, एक तो जो हमारे ब्लेमिंग द विक्टिम वाला एटीट्यूड है ना, कि भाई लड़की, वो लड़की ऐसी है, वो फ्री हो जाती है, वो कपड़े ऐसे पहनती है, वो बात जैसे करती है, वो हंसती बहुत ज्यादा है, यानी आप वो कुछ भी करती है तो वो शी हैज टू बी ब्लेम बाय। तो जब मर्शे का ये रवैया होता है तो फिर औरत के लिए बहुत मुश्किल होता है कि वो स्टैंड ले और खड़ी हो। लेकिन अब ये तो मैं छोटी छोटी बातों से चली हूँ, और जो खौफनाक बातें वो ताहिरा बता चुकी है कि कबायली उसमें क्या होता है, लेकिन मैं कह रही हर चीज उतनी ही तकलीफ दे होती है, और हर चीज ही को कवर करने के लिए कानून बना है, खासतौर पर जो वर्किंग वुमेन का, ये तो जाहिर है दफ्तरों और उसके, लेकिन इसके साथ इसका जो दूसरा सेक्शन है वो 509 जो हमारा आर्टिकल है पीपीसी का, उसके तहत अगर पब्लिक प्लेसेस पे या कहीं भी हरासमेंट होती है तो आप जाके पुलिस में रिपोर्ट कर सकते हैं, दैट्स अ क्राइम। तो ये
मैं समझती हूँ कि एक बहुत अच्छा स्टेप है ये बात या ये तनकीद या ये खामी अपनी जगह है कि जितना इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए उतना नहीं होता, लेकिन फिर भी इसके हवाले से काफी अवेयरनेस भी फैलाई गई है। शुरू शुरू में बाकी लोगों को नहीं पता था, जब नया कानून बना हम जाके बात करते थे सेमिनार्स में इधर उधर, तो वहाँ अक्सर लोगों को नहीं पता होता था कि ये कानून बन चुका है। तो इसके लिए फिर हमने अलग से कैंपेन चलाई कि जब कोई नया कानून बनता है तो जुडिशरी को और पुलिस को इन सबको अवेयरनेस देनी चाहिए कि भी ये नया कानून बन गया, ताकि वो FIR सही काटे। क्योंकि देखिए मुख्तारा माई के केस में क्या हुआ, मुख्तारा माई का जो इतना खौफनाक केस जो दुनिया भर में जिसकी यानी क्या करें, हमें शर्म से हमारे साथ झुकने चाहिए कि हमारे यहाँ ये इस तरह के फैसले पंचायतों ने किए और ये सब कुछ हुआ एक औरत के साथ। और उसके बाद एक आमिर ने ये कहा कि अगर किसी को कैनेडा का या बाहर का वीजा लेना हो तो रेप करा, यानी ये ऊपर तक के लेवल पे इस तरह का की जहनियत और इस तरह की सोच है पाकिस्तान में। तो आप सोचिए इस जहनियत के मर्दों के मुकाबले एक औरत का खड़ा होना। लेकिन फिर भी मुख्तारा माई ने हिम्मत की, सिविल सोसाइटी ने साथ दिया। लेकिन मैं कह ये रही हूँ कि क्योंकि पुलिस को नहीं पता होता कवानीन का, तो वो FIR इतनी कमजोर काटते हैं, सिर्फ लाजमी की बात नहीं, उन्हें फिर जो पैसा वैसा खिला दिया जाता है, ये जो ताकतवर पार्टी होती है वो उनको इतना दबा देती है कि उनकी कोशिश होती है उसे ताकतवर मुजरिम को बचा लिया जाए, तो वो ऐसी FIR काटते। तो मुख्तारा माई के केस में एग्जैक्टली यही हुआ कि क्योंकि पहली ईंट ही गलत कमजोर रखी गई थी तो सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया, लेकिन उस तरह से इंसाफ नहीं मिल सका मुख्तारा माई के लिए। वो इतनी बहादुर औरत है और पूरी सिविल सोसाइटी उसके पीछे खड़ी हुई है, तो वो आज भी इस मार्च में सर उठा के जी रही है और इसका क्रेडिट उसको जाती तौर पर भी जाता है और सिविल सोसाइटी को भी जाता है जिसने पूरे तौर पर उसका साथ दिया। तो ये कानून का मैं यही कहती हूँ कि ठीक है इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही, कानून का बन जाना ही एक डेटरेंस होता है बहरहाल, क्योंकि जब आपको पता चलता है कानून है थोड़ा सा डर दिल में डर पैदा होता है ना कि ये सजा मिल सकती है। क्योंकि मैंने तो शहरों में तो बाकायदा देखा है कि ये जो हेरासमेंट का कानून, इससे मैंने मर्दों को डरे हुए देखा। हालांकि जब ये कानून बनाया गया तो ये कहा गया था कि सिर्फ औरतों के लिए नहीं है, ये मर्दों के लिए भी, इसमें मर्द औरत दोनों ही को मुखातिब किया गया है। क्योंकि बाज केसेस में मर्दों को भी हरास किया जाता है, हालांकि हमारे इतने पेट्रियार्कल सोसाइटी थी, फ्यूडल सोसाइटी थी, ऐसा बहुत कम होता है। लेकिन बहरहाल क्योंकि ये एक अर्बन बैकग्राउंड और अर्बन सोच के साथ बनाया गया था कानून, तो इसमें मर्दों औरतों दोनों ही को शामिल किया गया कि और मर्द के साथ भी हरासमेंट हो सकती, मर्द भी शिकायत कर सकता है, वो सारी सजाएं या वो सारा जो कुछ इस कानून के तहत औरत को रिलीफ मिलता है वो मर्द को भी मिल सकता है अगर ये साबित हो जाए। मतलब एक सूरत और भी है कि औरत को गलत इल्जाम लगा दे बस वह दुश्मन, जैसे होता है हमारे माशरे में, लेकिन ये चीजें बहुत कम है। असल चीज ये है कि मेजॉरिटी जो है वो औरतों की वो निशाना बनती है हरासमेंट का, क्योंकि पेट्रियार्कल सोसाइटी है, मर्द को तो मैं हाकिम हूँ, मैं मालिक हूँ, मैं तो मतलब ये तो मेरा हक है, मैं किसी कोई भी मुझे अच्छी लग रही है खूब घूरू दाड़ू। बल्कि यहाँ तक खुद जो मतलब हमारे रोशन ख्याल मर्द दोस्त हैं वो हमें यहाँ तक भी कहते हैं कि भाई ये मर्द इस तरह के हैं कि ये तो नजरों ही नजरों में रेप करते हैं। मतलब असल रेप तो जो होते हैं वो तो होते ही हैं, लेकिन यहाँ नजरों में भी नजरों से भी रेप किया जाता है, इतनी बुरी तरह घूरते। तो घूरने से मैं शुरू की थी और मैं समझती हूँ कि ये जो हरासमेंट की जो पहला स्टेप है वो घूरना ही है, जो औरत को इतना डिस्कम्फर्ट कर देता है कि बाज तो ऐसे ही घूरते हैं कि लगता है वो आंखों ही आंखों से रेप कर रहे हैं। तो ये सारी चीजें मर्दों को समझाने के लिए ये कानून बना। इस कानून में यही है कि इसमें जो हरासमेंट की तारीफ की गई वो पहली घूरना है और जो एंड है वो रेप पे जाके होता है, और बीच में बहुत से स्टेप्स आते हैं जो मुख्तलिफ तरह के जैसे मैंने बताया। तो इन सारी चीजों से निमटने के लिए ये कानून बना है। लेकिन मेरा एक एक्टिविस्ट की ऐसे जाती तजुर्बा ये है कि सिर्फ कानून बनना काफी नहीं, उसके साथ सोशल चेंज लाना सोसाइटी में, मतलब ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपना हमनवा बनाना, जितने रोशन ख्याल मर्द हैं उन्हें साथ लेके चलना, जितने हमारे जैसे मर्द हैं जो हमारी तरह ही सोचते हैं, जो माशरे में वही तब्दीली लाना चाहते हैं जो औरतें चाहती हैं, उनको साथ लेके चलना चाहिए। अब ये दुनिया भर में इस बात को तस्लीम किया जा रहा है कि ये देखें हम जो फेमिनिज्म और ये सब कुछ, ये मर्द औरत की जंग नहीं है, जो हमारे जैसी सोच के मर्द हैं वो भी फेमिनिस्ट हैं। मैं तो करामत को ऑनरेरी औरत कहती हूँ बैठी हुई। अभी तो हम बिल्कुल इस डिस्कशन का आगाज कर रहे हैं।
आपने बहुत सही कहा कि हम खवातीन, हमारी जो सोसाइटी है पाकिस्तान में, जो साउथ एशियन कल्चर में हमारे साथ ये इतना नॉर्मलाइज कर दिया गया है, इस सेक्सुअल हरासमेंट को इतना नॉर्मलाइज हो गया हमारे उठने बैठने में कि हम खवातीन एक दूसरे के साथ बात भी करती है ना, तो हम इस तरह कहती हैं ये तो होगा, तुम घर से बाहर निकली हो तो इस तरह तुम्हारे साथ होगा। और स्पेशली अभी वेस्टर्न कल्चर में रहते हुए मी टू की जब तहरीक शुरू हुई थी और पाकिस्तान में अभी तक इस पे बात होती है, तो हमारा यही परसेप्शन है कि ये वेस्टर्नाइज्ड कल्चर है, वेस्टर्नाइज मूवमेंट्स हैं जो हमारे लिए नहीं है, जबकि वो ऐसी बात नहीं है। इस पे जैसे आपने कहा कि कानून बना लेना ही काफी नहीं है, बल्कि इसके बारे में हमारी क्या समझ है, हम जाने कि हरासमेंट है क्या। और आज के इवेंट का मकसद भी यही है जो हम बार बार कह रहे हैं, हम इसको खोल के बता रहे हैं, क्यों हम बता रहे हैं और इनकरेज कर रहे हैं दूसरी खवातीन को कि मर्दों को सुने, समझे कि हरासमेंट कैसे हो रही है, होती है, और आप समझे कि हरासमेंट है क्या। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपने शेयर किया। अब मैं चाहूंगी अपनी नेक्स्ट पैनलिस्ट डॉक्टर ताहिरा काजमी से, मैं अभी बुक पढ़ी तो नहीं लेकिन जैसे नाम ही है कमल फूल और तितलियों के पंख, मैं चाहूंगी कि जरूर ये किताब पढ़ूं, क्योंकि मैंने जैसे जिक्र किया कि हमारी उठने बैठने में इतना नॉर्मलाइज कर दिया गया है, इवन अकबरी असगरी वाला जो कॉन्सेप्ट है स्पेशली हमारे मीडिया में कि हतून जो पैसिव है वही अच्छी है, जो हतून हमारी जैसी बोलती है वो तो बस फिर आपको मालूम है कैसी होगी। सो ताहिरा, मैं दफ्तर ताहिरा, मेरा जो सवाल है आपसे वो ये है कि जिनसे हरासनी कैसी कौन सी शक्लें हैं जो कि अब रवाज और रवायत के तौर पर तस्लीम कर ली गई हैं, और मर्द अभी तक इनका मजाक बनाते हैं और हम औरतों को इसको बर्दाश्त करना पड़ता है। तो डॉक्टर ताहिरा कासमी, ओवर टू यू, और हम सुनना चाहेंगे आपसे। आप म्यूट हैं, प्लीज अनम्यूट कर लीजिए, आप म्यूट हैं। Just wanted to make a quick comment. Sorry for interruption. I just saw a couple of messages in the message box that we promised to switch over from Urdu to English to Urdu to English, but we are not switching at all now. Okay, so, I will do that. I just wanted to say that. Thank you. Okay, I will do that. Thank you very much, Anila, and thank you very much, OPP, for approaching me. And it was a real... I was surprised at how you people discovered and reached me. मैं बात शुरू करूंगी बहुत ही ग्रास रूट लेवल से, कि मैं उन लोगों में से थी जो पढ़ने के लिए अपना शहर छोड़कर दूसरे शहर गए और जिन्हें बेतहाशा पब्लिक ट्रांसपोर्ट से सफर करने का मौका मिला, कि मैं आराम से वैगन बस में बैठ के अपने शहर चले जाया करती थी, मैं इंतजार नहीं करती थी कि मुझे घर से गाड़ी ही लेने आए और मैं बहुत प्रोटेक्टेड माहौल में जाऊं, और या फिर मैंने बाजार जाना होता था तो मैं आराम से जो दूसरी बस चल रही होती थी वैगन चली जाती थी। और उस जमाने में मेरी ऑब्जर्वेशन क्या थी, मेरी ऑब्जर्वेशन ये थी कि कोई भी आदमी किसी भी औरत को कहीं भी हाथ लगाना अपना हक समझता है, औरत चढ़ रही है मर्द उतर रहा है और उसकी आई एम सॉरी टू से ओपनली उसकी ब्रेस्ट टोली जा रही है, औरत चढ़ रही है मर्द उतर रहा है, आराम से उसके हिप्स को हाथ लगाया जा रहा है, औरत बैठी हुई है पीछे से सीट के दाएं तरफ से हाथ निकाल के उसे चुटकी काटी जा रही है, उसके ऊपर जुमानी फिक्रे उछाले जा रहे हैं, किथे चले हो सोने हो, अज ते तुसी क्यामर टांदे हो पे, ठीक है। और मैं एट इवन एट दैट एज सोचा करती थी कि क्या ये आदमी जो इस औरत को टच कर रहा है और शायद भी बल्कि यकीनन मुझे भी टच किया है, क्या इसके घर में अपनी बहन नहीं है, क्या इसके घर में अपनी बेटी नहीं है, क्या इसके घर में अपनी माँ नहीं है, या शायद ये इन औरतों को जो बसों में सफर कर रही हैं समझता है कि चूंकि ये घर से बाहर निकल आई हैं इसलिए ये आजाद है उन्हें किसी भी तरह टटोलने का, और इसके पास ये हक पहुंचता है, ही हैज ए राइट टू टच द वुमन ऑफ एनी ऑफ हर पार्ट, ही कैन डू एनीथिंग विद दैट वुमन बिकॉज दैट वुमन हैज कम आउट विदाउट एनी मैन टू आउटसाइड, व्हाई दिस वर्ल्ड इज नॉट आवर्स, God has given this world to only man, not a woman.
where it is written that we cannot work, we cannot go out, we cannot study, we cannot do our job. خاتون اول خدیجہ اگر تجارت کر رہی ہیں اور پروفٹ کو اپنا امپلائی رکھ رہی ہیں تو سنت رسول کا تذکرہ کرنے والے یہ بات کیوں بھول جاتے ہیں کہ پہلی کے حضور پاک کے پہلے امپلائر ایک عورت تھی اور اس عورت کے پاس جا کے پروفٹ نے آرڈرز لیے اور ان کا بزنس چلایا. آج مرد یہ کیوں سمجھتا ہے کہ وہ عورت کو گھر تک محدود رکھنا چاہتا ہے اور اس کے ساتھ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے؟ یہ تو ہے وہ کوسچن جو آپ نے کہا کہ نارمز کیا ہیں اور عورت کیا ایکسیپٹ کر سکتی ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ عورت کچھ بھی پسند نہیں کرتی. کوئی بھی ایسی سیکشل ہراسمنٹ نہیں ہے, جنسی ہراسانی, ایوری تھنگ از جنسی تشدد. اگر آپ میری طرف گھور کے دیکھیں, اگر آپ میرے پہ کمنٹ پاس کریں, اگر آپ میری شکل دیکھ کے اس پہ کوئی بھی جملہ اچھالیں, اگر آپ میرے جسم کو انگلی لگائیں, اگر آپ مجھے چٹکی کاٹیں, اگر آپ مجھے کہیں سے بھی ٹچ کریں, تو اٹس ناٹ یور رائٹ, اٹس مائی باڈی, اٹ ہیز گیون ٹو می, آئی ہیو کم ٹو دس ورلڈ فرام مائی مدرز ووم and I will go to my grave. And excuse me, آپ تو مجھے گریو میں بھی چھوڑتے, آپ تو قبر میں بھی لیٹی ہوئی عورت کو یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو جاتی جاتی کو بھی اس کے جسم سے فائدہ اٹھا لیا جائے. کیوں؟ کیونکہ میں ایک ملکیت ہوں, میں آپ جیسی انسان نہیں سمجھی جاتی. میرے دماغ, میرے پاس آپ جیسا دماغ کیا نہیں ہے؟ کیا میرے پاس ویسی سوچ نہیں ہے؟ کیا میرے پاس ویسی اہلیت نہیں ہے؟ میرے پاس سب کچھ ویسا ہی ہے جیسا آپ کے پاس ہے. میرے پاس میرا خدا وہی ہے جو آپ کا خدا ہے, میرا حق وہی ہے اس دنیا میں جو آپ کا حق ہے. سو ہو ہیز ڈیسائیڈڈ کہ آپ کی زمین اور ہے اور میری زمین اور ہے؟ ہو ہیز ڈیسائیڈڈ کہ آپ کا آسمان اور ہے اور میرا آسمان اور ہے؟ ہو ہیز ڈیسائیڈڈ کہ آپ کا اس دنیا میں حق اور ہے اور میرا اور ہے؟ ہو ہیز ڈیسائیڈڈ کہ اس عورت کو کہاں پہ رکھنا ہے اور میں نے کہاں پہ رہنا ہے؟ اس چیز کو ڈیسائیڈ کیا ہے پیٹریارکی نے. This thing has been decided by the patriarchy system. The system who keeps a woman at a lower level. The system who gives all the rights to the man, even to touch her, even to grab her, even to rape her, even to look at her, even to gaze at her, even to bite her, even to kiss her. جیسے وہ انیلا نے اپنا تجربہ بتایا کہ پروفیسر صاحب نے کس کر لیا, میں آپ کو بتاتی ہوں ڈاکٹرز کے وارڈز میں کیا ہوتا ہے. جو ڈاکٹر اپنے سینئرز کے ساتھ مل کے ایک کپ میں آئس کریم نہیں کھاتی, جو ڈاکٹر اپنے سینئر سے اپنی کمر پہ ہاتھ نہیں پھرواتی, جو ڈاکٹر اپنے سینئر سے اپنے گرد ہگ نہیں کرواتی, اسے کام نہیں سکھایا جاتا, اسے ٹریننگ نہیں دی جاتی, وہ آخری کونے پہ رہتی ہے. جو عورت اپنے آپ کو اجازت نہیں دیتی یہ سارے کام کرانے کے لیے, اس کی صحیح اے سی آر نہیں لکھی جاتی, اس کی پروموشن نہیں ہوتی. اور یہ تو چلے آپشنل ہے, بینک مینیجر والی ویڈیو سارے بھول گئے کہ کیسے بینک مینیجر نے اپنی امپلائی کو ڈروپ کیا. کیا وہ شرمندہ تھا کہ اپنے کہ اتنے لوگوں کے سامنے وہ کسی عورت کے ہپ میں انگلی دے رہا ہے؟ کیا اس کو اس وقت یاد آیا کہ شاید اس نے کسی گھر میں, اس کے گھر میں بیٹی بیٹھی ہوئی ہے اور جب وہ بیٹی باہر نکلے گی تو یہ بیٹی جو ہے اس کو بھی کوئی آدمی ایسے ہی کر سکتا ہے؟ اسے ڈر نہیں تھا, اسے ڈر اس لیے نہیں تھا کہ اسے پتا تھا یہ عورت اپنی سماجی طور پہ, معاشی طور پہ یہ مجبور ہے, یہ کمپلین نہیں کر سکتی. اگر یہ کمپلین کرے گی تو جیسے میں نے اس پہ کالم لکھا اور لوگوں سے کہ کمنٹس آئے کہ وہ بولی کیوں نہیں, اسے اسی وقت احتجاج کیوں نہیں کیا, وہ چپ کر کے کھڑی کیوں رہی, وہ چونکہ ہلی نہیں اس لیے اس نے انجوائے کیا. سوچئے کتنی دردناک بات ہے, جس کیسے آپ کے دل پہ چھریاں چلی ہوں گی جب میں نے یہ کمنٹ پڑھا کہ جب ایک صاحب نے مجھے کہا کہ نہیں نہیں وہ بھی انجوائے کر رہی تھی, تو میں اس صاحب سے یہ کہنا چاہتی تھی کہ جا کے اپنی بہن سے پوچھنا کوئی تمہارے ہپ پہ ہاتھ پھیرے بینک پہ کھڑے ہو کے تو تم انجوائے کرو گی؟
जाके अपनी बेटी से यह बात पूछ लो, लेकिन ना जाने क्या मजबूरी थी उस बहन की और बेटी की, पता नहीं उसके ऊपर कितने डिपेंडेंट थे, पता नहीं उसका बाप जिंदा था कि नहीं था, कि वो अपने छोटे बहन भाइयों के लिए रिस्क लेने चली थी। अगली बात सुनिए, मैं हमेशा एक और बात सोचती हूँ कि जब बैंक में ऐसा हो रहा था या कहीं भी ऐसे होता है, बैंक में कितने आदमी खड़े थे, कितने लोगों ने यह देखा होगा, कोई आगे आया क्यों नहीं, किसी ने आके उस बैंक मैनेजर का गरेबान क्यों नहीं पकड़ा, उसकी ये सोशल जिम्मेदारी क्यों नहीं थी कि ये मेरी बहन नहीं है, किसी और की बहन तो है, और अगर चले बहन नहीं भी है तो इंसान तो है, मेरे जैसी इंसान। अगर आज मैं किसी बैंक में किसी आदमी को खड़े होके सबके सामने चुटकी काटू तो कैसा लगेगा उसे कि ये औरत क्या कर रही है मेरे साथ, ये किस तरह की हरेसमेंट कर रही है मेरे साथ। तो आप सारे आदमी जब किसी को ऐसे देखते हैं तो वो वही किसी और आदमी का हाथ क्यों नहीं पकड़ते, ये मेरा आज का सवाल है। वो उसको क्यों नहीं कहते आंखें नीचे करो, ये औरत इज्जत के काबिल है, वो क्यों नहीं कहते कि तुमने इसे टच क्यों किया, ये औरत इज्जत के काबिल है। मैं एक दफा डेवू में सफर कर रही थी और पिंडी से लाहौर जा रही थी, डेवू की लड़की जो बेचारी 15,000 कमाने के लिए जिंसी तौर पे मारे हुए मर्दों को अखबार पेश करती है और खाना देती है, मैंने देखा मेरे से आगे सीट वाला आदमी जब भी वो लड़की पास आती है अपना घुटना बाहर निकाल देता है और उसको पूरी बस देख रही है, और उस बस में ज्यादातर मर्द मुसाफिर हैं। मैं उठी और मैंने उस आदमी के पास गई और मैंने कहा तुम्हारे घुटने में कोई तकलीफ है क्या, ये घुटना उस वक्त सीट से बाहर क्यों निकल आता है जब ये लड़की पास आती है, ये लड़की मेरी बेटी है और मेरी बेटी ना भी हो तो ये मेरे जैसी औरत है, ये इंसान है, तुम्हें ये हक किसने दिया है कि तुम्हारा घुटना इसको छुए, तुम ये समझ लो कि ये अल्लाह की तकसीम के तहत आज ये बस में ऐसा काम कर रही है, ऐसी तकसीम तुम्हारी बेटी के साथ भी हो सकती थी, ऐसी मुश्किल वक्त तुम्हारी घर की औरत के पास भी आती थी, लेकिन हमारे माशरे का मर्द ये समझता है जो ऐसी मेंटेलिटी का होता है कि उसने अपने घर की औरत को अंदर बंद करके बचाना है, क्योंकि वो अपने घर की औरत को सात पर्दों में बंद करके आता है, घर की दीवारें ऊंची करके आता है, खलीलुर रहमान जैसा कमर जो है, जैसा बंदा जो है वो अपने घर की औरत पे सारे जाब्ते लागू करता है, इसलिए बाहर की औरत किसी और के घर की औरत जो है उसके लिए वो समझता है कि ये बदमाश औरत है, ये बाहर निकली है तो इसको कोई पूछने वाला नहीं है, इसकी कोई इज्जत नहीं है, ये इंसान नहीं है, इसलिए मैं इसके साथ जो मर्जी करूं, इसके साथ मेरा हक बनता है कि जैसे मैं घर के बाड़े में बंधी हुई भेड़ बकरी के साथ करना है मैं वैसे ही इसके साथ करूं, क्योंकि ये मिल्कियत है, ये इंफीरियर है, ये मेरे जैसी इंसान नहीं है, इसलिए मैं जो भी करूं इसके साथ। तो मेरा गिला आप सारे आदमियों से ये है, आप सारे आदमियों से, कितने आदमियों ने ये रोकने की कोशिश की है कि देखो घूरो नहीं, जहाज में हम सफर करते हैं, मैं इतने अरसे से जहाजों में सफर कर रही हूँ और मैं देखती हूँ एयर होस्टेस करीब आती है, सब के सब आदमियों की नजरें उसकी ब्रेस्ट पर जमी होती हैं, उसे बार बार पानी पीने के लिए बुलाया जाता है लेने के लिए, सारे मर्दों को जहाज में बैठते ही प्यास लग जाती है, किसी औरत को तो प्यास नहीं लगती, क्यों, इसलिए कि वो उसके करीब आती है, उसे टच करता है, उसकी ब्रेस्ट को घूरता है। तो मेरा सवाल सारे आदमियों से ये है, आज तक आपने कितने मर्दों को मना किया कि देखो ये सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ऐसे मत करो, ये इंसान है, ये वैसी ही इज्जत के लायक है जैसे कि तुम इज्जत के लायक हो, लेकिन मसला ये है कि सोसाइटी ने बांटा हुआ है कि ये मेरे घर की औरत नहीं, मेरे घर की औरत नहीं है तो जो मर्जी होता रहे। और हम जैसी चंद पागल औरतें जिसे खलीलुर रहमान मोमबत्ती वाली औरतें कहता है, उनके दिमाग खराब हैं और वो समझता है कि हम प्रिविलेज्ड औरतें हैं इसलिए हम बाहर निकल आती हैं, हालांकि कार्ल मार्क्स कहता है कि हमें उन औरतों की आवाज बनना है जिन औरतों के पास आवाज नहीं है, और अल्लाह का शुक्र है कि मेरे पास आवाज है,
मेरे पास कलम है और मैं ये अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा रही हूँ, मैं इसमें एहतजाज बुलंद करके मैं ये कहना चाहती हूँ कि तब तब्दीली आए या ना आए, लेकिन जब मैं अल्लाह के हजूर पहुंचूंगी तो मैं ये बताऊंगी कि मैंने उस जुल्म के खिलाफ जो इस औरत जो औरत के खिलाफ इस सोसाइटी में होता है ये किया जाता है, एक मंसूबा बंदी के तहत मैंने उसके खिलाफ आवाज हक बुलंद की है। आखिरी बात जो मैं कहती चलूं जी, बचपन में हम कहानियां पढ़ा करते थे, रेप के किस्से तो बहुत हैं, मैं तो डॉक्टर क्या बनी, मैंने तो अपने आप को रोग ही लगा लिया। साफ साफ मैं पूछूं कि मैं आपको बताऊं कि महनाज आपा तो मुझे मेरे पे प्राउड फील करती हैं कि मैं इतनी बबांगे दहल ये बातें करती हूँ, लेकिन आपको बताऊं मैं आपको बताऊं कि मुझे रोग लग चुका है कि ऐसी बातें करना, ऐसी बातें लिखना और ऐसी बातों के जवाब में गालियां खाना आसान काम नहीं है। जितने पत्थर मुझे पड़ते हैं, जितनी गालियां मुझे मेरी राइटिंग्स पे दी जाती हैं, मेरी बहन और मेरे घर वाले मुझे पूछते हैं क्यों करती हो ऐसा, क्यों अपनी जिंदगी में खुश नहीं रहती, तुम्हारे पास तो सब कुछ है। तो मैं कहती हूँ मेरे पास तो सब कुछ है लेकिन मेरी बहनों के पास तो सब कुछ नहीं है, और मेरी जिम्मेदारी है कि मुझे अगर खुदा ने जुबान से नवाजा है, अगर मुझे कलम से नवाजा है, अगर उसमें ताकत रखी है, तो मैं बताऊं कि ये जुल्म है। जब रेप की हुई औरत मेरे पास आती है और मैं उसको देखती हूँ, उसका जो हाल होता है, उसकी नजर में जो बेचारगी होती है, जो बेबसी होती है और जो उसकी आंखों में एक कैफियत होती है, उस कैफियत को देख के मैं खुद भरती हूँ। जब एक औरत मेरे पास आती है जिसके नीचे से खतने किए जा चुके होते हैं, काट दिया रख के दिया होता है और उसके बाद अब मियाँ लाता है कि इसको अब नीचे से खोल दो कि अब ये चूंकि सारी सी जा चुकी है तो अब जिद्दी ताल्लुकात जो है वो नहीं हो सकते, मैं उस वक्त कट के रह जाती हूँ। जब एक औरत का मैं पांचवा सिजेरियन करती हूँ पांचवी बेटी के लिए और अंदर बुरा हशर है कि यूरिनरी ब्लैडर कट चुका है और पता नहीं क्या कुछ हो चुका है, और मैं उसके खामद से कहती हूँ खुदा के लिए इसके बच्चे बंद करने की इजाजत दे दो, इसे बच्चे बंद करने की मशीन जो है वो मत समझो, तो कहते हैं नहीं मुझे एक और बच्चा चाहिए, मुझे अभी लड़का चाहिए, मैं उस वक्त मर के रह जाती हूँ, ये मेरे लिए रोग बन चुका है। बिल्कुल बिल्कुल मैं जी आखिरी लफ्ज आखिरी जुमले में ये कह रही हूँ कि बचपन में मैं कहानियां बहुत पढ़ा करती थी, तो बचपन में वो एक कहानी होती थी जिसमें एक शहजादा या शहजादी कहीं पे होते थे जंगल में, तो वो दिन या जिन या देव आ जाता था और वो कहता था आदम बू आदम बू आदम बू और उसे ढूंढ लेता था। मैं कहती हूँ आज का माशरा का मर्द कहता है औरत बू औरत बू औरत बू, इधर उधर देखता है, कहीं से भी आती भी मिलती भी नजर आती है, आंखें तैयार हो जाती हैं, हाथ तैयार हो जाते हैं, हर चीज उसकी तैयार हो जाती है कि ये अब मेरे डिस्पोजल पे है। आई कंडेम दैट एंड आई एक्सपेक्ट ऑल द मेन ऑल द वर्दी कलीग्स हु आर वर्किंग ऑन दिस फोरम टू स्प्रेड दिस वर्ड टू कंडक्ट दिस थिंग दैट औरत इज नॉट एलिजिबल फॉर दिस एटीट्यूड। Thank you, Tahir ji. Thank you so much for being brave and, you know, to strongly reflecting all the feelings of women, because this is very important for us to realize and to create. And, you know, whatever you said about, I relate very easily. Maine khud Pakistan mein jab local transportation mein hote hain, to humne khud ye baat feel ki aur isko, we all went through this all experience, but we never tell this experience to our families. This is our complaint to our women here, like why we are not saying. Because aapko confidence nahi diya jata, because aap ghar jaake batayenge to aapke jo agar ghar wale hain to wo kahenge ki तो तुमने अच्छी तरह दुपट्टा लिया हुआ था कि नहीं, तुमने कपड़े तुमने कोई छोटी स्लीव वाली शर्ट तो नहीं पहन के चली गई थी। मैं आपको काट रही हूँ क्योंकि हमारी जो लास्ट पैनलिस्ट है नताशा नूरीन,
I want to over to her. And before going to over to her, I really want to summarize quickly in English for our audience who understand only English, for them what we have discussed so far. For our first panelist, Tahir Abdullah, she talked about how people still in Pakistan talking about respect and, you know, gharat. I don't know how to translate gharat in English, but it's like your honor. So we are still mixing respect and honor, and how still people are killing their daughters on the name of honor. And then second, Mehnaz Rehman, she talked about the protection of law of protection is being in place, but still there are so many work has to be done, and even raising awareness what kind of laws are there and how we can implement in Pakistan. And then obviously Dr. Tahira Kasmi, she talked about the daily routine, the daily practice of women who face this harassment, but due to social structure values in Pakistan, we are unable to discuss these practices which is going on, and men take it their right to harass women. So thank you so much. I turn to Natasha, because why I'm speaking more in English now, because this harassment culture, this harassment, sexual harassment system and kind of tradition migrate from our South Asian countries to Europe. And I really want Natasha to unpack this journey of this harassment, which is embedded in our culture, in our families, in our houses, in our home, in here in Europe. And what you think, how this developed and developing countries, you know, shaping this frame of sexuality, and how you witness this sexual harassment here in Europe. So Natasha, over to you. Thank you very much, Anila. I'm extremely excited. I'm stunned by all the beautiful, amazing, great women I have shared the panel with. And thank you, Overseas Pakistanis and New Women's Connector, for giving us all this space. It's extremely important to talk about this argument, because ek to narrative aapke paas Pakistani hai, that in Pakistan you already don't want to talk about it because it's a Western agenda, right? Then there are, you know, brave ladies like Mehnaz Rehman and all, both of the Tahiras. I mean, I'm so overwhelmed by their presence. They are working great work to present that and to stop that, to explain people ke kahan galti hai, galti ho rahi hai muashre mein, aurat ke sath zyadti ho rahi hai, kidhar zyadti ho rahi hai, law pe bhi kaam ho raha hai, social structure pe bhi kaam ho raha hai, literature pe kaam ho raha hai. Ye teen hamare paas examples hain aur kuch na kuch chal raha hai, theek hai. Ab isme ab hamara, as migrants in Europe, what our role is, we move to Europe for a better life, or then now we have joined them. And in Europe, it's the history of Pakistani migration is quite recent compared to the UK overall. UK has, you know, gone a little bit far, and they know their rights and their rules and everything, even though I'm not like big fan of their implementation level as well, because it's not very great. But the problem here, then we talk about Europe, and I live in Italy. I have been there for 12 years, and for last at least 6 years I have been, you know, getting involved with activism of you know, for migrants and females' rights. What has happened until now within Pakistani community, it is very unfortunate that we are not able to recognize what is wrong with us, actually. Jo bhi hamara yahan par, abhi main doston ko Pakistan mein aayi hui hu aajkal, to main apne doston ko yahi batati hu ki aap logo ko lagta hai ki hum Pakistani auratein hain, Pakistani hazrat, hum log Europe mein chale jate hain aur wahan se hamare liye jannat shuru ho jati hai. Magar aurat hone ka matlab yahi hota hai ki aap ek constant दोजख में रहेंगी. आपके पास कोठी हो जाए तब भी आप एक दोजख में हैं, आप एक झोंपड़ी में रहें तब भी आप दोजख हैं, क्योंकि आपका जिस्म आपका गुनाह है इस मुआशरे में. योर बॉडी इज द सिन, दिस इज व्हाई यू वांट टू क्लेम दैट, यू वांट टू से माई बॉडी, माई चॉइस, माई राइट्स, यू नो, बिकॉज इट इज फ्रॉम योर पर्सनिफिकेशन दैट यू नीड टू स्टार्ट.
what patriarchy has done to us, it's to objectify. Objectification mein ye hota hai ki aap ek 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 shakhs ka, wo shakhs, aurat, mard, uski insaniyat ko aap side mein rakh dete hain, aap unko ek cheez bana dete hain. लाइन पाकिस्तान में ये लाइन तो बहुत आम सी है ना, यार क्या चीज है तेरी बंदी, क्या चीज है तेरी बेटी, क्या चीज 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 चीज. तो सबसे पहले यही चीज हम यूरोप में लेके आते हैं कि हम उन्हीं औरतों को, उन्हीं इंसानों को चीज बना के ले आते हैं. और वही जो पाकिस्तान का जो सबसे बुरा एस्पेक्ट है सेक्सुअल हरासमेंट का ओवरऑल, जो एक एक औरतों के लिए हमारा वायलेंट बिहेवियर है, वो हम लेके आ जाते हैं. और फिर उसको हम लोग यहाँ पर बहुत आसानी से ना छुपा लेते हैं. क्यों छुपा लेते हैं? क्योंकि यूरोप को कह लें काम करना डाइवर्सिटी पे, विच इज़ वेल एंड गुड, मगर उस डाइवर्सिटी में अगर मैं रिप्रेजेंटेड नहीं हूँ ना एक औरत होने की तरह, एक औरत होते हुए, तो मुझे नहीं लगता कि वो डाइवर्सिटी कम्प्लीट है. तो अगर मेरा नैरेटिव ये है कि हम लोगों को घरों में, एक एक घर में यूरोप में ये बताना चाहिए, हर एक बच्ची को पता होना चाहिए कि अगर मैं स्कार्फ सर पे नहीं लेना चाहती ना, तो कोई माइक का लाल मुझे नहीं दे के दे सकता. जबकि किसी को नहीं पता, जबकि किसी को नहीं पता, क्योंकि स्पेन में थी मैं कुछ साल पहले, इतनी बिल्कुल छोटी सी 5 साल की बच्ची होगी, एक आदमी जो कि उसका बाप है, वो उसको ऐसे जानवरों की तरह खींचता हुआ लेके जा रहा है, और उसका दुबट्टा नहीं अबाया जो, वो उसका ऐसे बिल्कुल घूमा हुआ है, तो वो उसको कह रहा है ऊन तू लाया ना है दुबट्टा ते फेर वेखी मैं तेरे नाल की करना. 5 साल की बच्ची को यूरोप में रहते हुए इतनी डिग्रेडेशन आप सिखा रहे हैं, पैदाइशी लम्हे से लेकर वहां तक आगे जाने तक, तो आप नहीं वो संभाल सकते कि आप कहें कि आपको बाद में जाके 16 साल की उम्र में आप बेहतर हो जाएंगे, आपको आपके सोशल राइट्स का पता चल जाएगा. तो ये जो चीज़ हमें मेरे ख्याल से पाकिस्तान में नेशनली, हम लोगों को इंटरनेशनली देखनी चाहिए कि बीइंग यू नो बीइंग इन वेस्टर्न एरियाज ऑफ द वर्ल्ड डज नॉट मीन दैट यू आर इन अ बेटर प्लेस. इकोनॉमिकली यू आर बेटर. एंड द सेकेंड थिंग वट वी नीड टू एक्चुअली कीप इन माइंड कि वेस्टर्न में कंट्रीज में अगर औरत किसी भी तरह की आज़ादी उनके पास है तो वो फ्री में नहीं मिली, वो आसमान से उतर के नहीं आई भाई. इस वजह से हम लोगों को औरतों की तगोदो को ना नज़र में रखना चाहिए कि यूरोप में भी औरतें कत्ल हुई हैं, औरतों ने शहादतें पाई हैं अपनी आज़ादी लेने के लिए. मेरे लिए आज़ादी के लिए लड़ने वाली हर औरत शहीद है, चाहे वो फिर डोमेस्टिक वायलेंस में आके मरे, चाहे वो रेप में आके मरे, चाहे वो स्ट्रीट हरासमेंट में, जो भी, वी आर ऑल शहीद. हम लोगों को भी वही रुतबा दिया जाए जो कि एक आम आदमी को दिया जाता है कि वो अल्लाह रसूल के नाम पे मर गया. हम लोगों को ये नहीं करना चाहिए कि आदमी चूंकि किसी भी तरह के वो किसी भी लेवल पे आके या किसी भी सोच रख के मरे तो फौरन के तौर पे उसको हम लोग तगमात दे देते हैं बड़ी आसानी से, खुश देते हैं. और औरत, एक औरत जो कि कुछ भी कर रही है फिर भी वो काबिले नफरत है, यूरोप में है, पाकिस्तान में है, दुनिया के किसी कोने में भी है. तो ये कंपैरिजन, फर्स्ट ऑफ ऑल आई थिंक दिस इज द मिस्टेक विच वी डू व्हेन वी टॉक अबाउट वुमेन्स राइट्स ओवरऑल, दैट वी से दैट इन दैट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड वुमेन आर लिविंग बेटर, व्हाई नॉट हियर. Women are living better because their grandmother, great grandmothers, they were the witches that were burned, and there was somebody who was stopping. There was a woman who said that no, this is enough. I'm not gonna get burned because you have a problem with me. And this is the type of thing which we need as Pakistani women or migrant women in Europe. We need to stop that. We need to help people understand it. On the both side of the world, that being a woman does not give you any kind of privilege, no matter where you are found, and it's gonna be the same. And we need to work better. And again, जिस तरह भी मैंने कहा कि हम लोगों को literature पे भी काम करना है, art पे भी काम करना है, social aspect पे भी, social inclusion पे भी काम करना है, और law implementation पे सबसे ज़्यादा करना है. हम लोगों को defend ये बताना है कि we are capable of defending you, you know, like as institutes,
we are here for you, not just that we create two lines of law and it's somewhere, you know, किसी कोने में पड़ा होगा जाके ढूंढती फिरो, तुम्हें इतनी आजादी चाहिए तो जाओ ढूंढो फाइलें, वो एक वो हकारत से आपको कहते हैं ना कि हाँ तुम्हें आजादी चाहिए, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो आज जाओ फिर मेरी आंखें मेरी मर्जी, जाओ फिर कर जो कर सकती हो कर लो। ये चीजें हम लोगों को यूरोप में भी देखने को मिलती हैं, ऐसा नहीं है कि हम लोगों को ये सुनने को नहीं मिलता। औरत हो के औरत के हकूक का दिफा करने का मतलब यही होता है कि आपको ये तीर एक गोरे आदमी से भी मिलेगा, एक आपको काले आदमी से भी मिलेगा, एक आपको लंबे आदमी से भी, एक अमीर से भी, एक गरीब से भी, क्योंकि एक स्पेसिफिक हमारा टारगेट जो है वो औरत है, और औरत चूंकि हमारे लिए एक इंसान नहीं है, इस वजह से वो जिधर दिल जाएगी वो वैसा ही मुआशरा, औरत से नफरत करने वाला मुआशरा ही पाएगी, और उसमें औरत ने खुद ही कुर्बानी दे अपने लिए, अपनी आज़ादी के लिए कुर्बानी दे के ही आगे बढ़ना है, कुछ करना है। और इसमें बेशक सदियां लगती हैं, ये चीज़ भी एक ध्यान में रखने की बात है कि आई एम नॉट गोना से दैट टुडे आई एम गोना स्टार्ट अ रेवोल्यूशन एंड टुमारो इट्स गोना हैपन। वी नीड टू कीप इन माइंड दैट वी देयर इज अ लॉन्ग जर्नी, एंड एज आई सेड in Europe 200 years ago 100 years ago women have fought the first battle because it's not end yet. Hamare paas Europe mein bhi betahasha auraton ke liye ladaiyan hain jo ki hum log constantly ladte ja rahe hain, aur hamesha it's exhausting. You want to, you know, stop and say that why just men cannot, you know, accept us as human beings and let us live our lives, but it's not as simple, and it's not going to be simple there, and it's not going to be simple here, but we have to keep on fighting. Thank you. Thank you, Natasha. Thank you so much for sharing, because this is very important point for us to realize, like this sexual harassment journey is keep continued, and even it's becoming so much, you know, normal in, we are unable to realize this is sexual harassment, and it's still happening in Europe, and it's a lot happening in Pakistan, obviously. I really want to ask one question, but I encourage everyone, because now we want to do this open discussion for our audience as well. But if you have any question, we request you to put your question in the chat, or you can raise your hand. But before that, I want to ask one important question, which is like still in my mind, why we are unable to make this harassment as a case, you know, why we are not able to register it as a case in our law, like why we are not able to take so many forms of different form of sexual harassment in Pakistan and in Europe, why we are only waiting either women get raped or get killed, then we take it as a case. So what's the reason we are not taking different forms of harassment, वो चाहे आपको घूरना हो चाहे आपको छेड़ना हो, हम इसको क्यों नहीं, you know, जाके इसको रिपोर्ट कर पाते? I will start with you know, first Mehnaz Rehman ji से, और फिर मैं चाहूंगी Tahir Abdullah से, और फिर Tahira Kasmir से, और फिर Natasha से, कि एक एक दो दो sentence जरूर बताएं कि हम अभी तक सेक्सुअल हरासमेंट को रिपोर्ट क्यों नहीं पढ़ते, अपने घर में क्यों नहीं बता पाते, अपने मोहल्ले में नहीं क्यों बता पाते, अपने फादर्स को, अपने यू नो, अपने पुलिस स्टेशन जाना तो दूर की बात, अपने घर में क्यों नहीं बता पाते कि ये हरासमेंट हमारे साथ हो रही है, इसकी क्या वजूहत है? Mehnaz जी, आपसे मैं शुरू करूँ। जैसे मैंने पहले भी कहा कि ओवरऑल जो सोशल हमारा एटमोसफियर, जो सामाजिक माहौल है हमारा, वो जाहिर है कि औरतों को एनकरेज नहीं करता कि वो बताएं। अब तो आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी हिम्मत आ रही है। देखिए, मैं आपको एक आध केस मिसाल के तौर पे देती हूँ। एक हमारी बहुत मशहूर शायर हैं, बुजुर्ग शायर हैं, वैसे हम उनकी बहुत इज्जत करते थे, लेकिन वो पता चला कि वो आदि हरासर थे, और फिर यूनिवर्सिटी में उन्होंने अपनी कोलीग के साथ भी हरासमेंट की कोशिश की, और जब हम लोगों ने वो केस उठाया तो आप यकीन करें कि क्योंकि उनका वो जो समाजी रुतबा था वो इतना, यानी हर कोई मर्द जो थे वो उन्हीं की तरफ हो गए, इवन कुछ औरतें भी, कि भाई वो तो इतने इंटेलेक्चुअल हैं और शायर हैं, और आप यकीन करें कि उनके खिलाफ कुछ नहीं हुआ। इंक्वायरी कमेटी बनी यूनिवर्सिटी में, और उनको मतलब फ्री चिट दे दी गई, और वही जो विक्टिम ब्लेमिंग होती है कि वो तो खातून है ही, उनकी शादी नहीं हुई, बदमिजाज हैं, चुड़चुड़ी हैं, वगैरह वगैरह करके सारा ब्लेम औरत पे डाल दिया। और हम लोगों ने बहुत कोशिश की, लेकिन हमें
कामयाबी नहीं हुई कि हम उनके खिलाफ कुछ कर सकते। और अभी दूर क्यों जाए, अभी 23 मार्च को एक साहब जिन पे हरासमेंट का इल्जाम लगा उन्हें सदर पाकिस्तान ने अवार्ड दे दिया, और भी एक केस चल रहा है अभी। और वो अब जब क्योंकि वो सेलिब्रिटी हैं, तो मर्द एक तो पेट्रियार्कल सोसाइटी है, फिर ऊंचे ओहदों पे, ऊंची पोजीशंस पे, लिटरेचर में, पॉलिटिक्स में, हर जगह सदियों के उसके नतीजे में मर्द ऊपर है। औरतों को तो बहुत लड़ लड़ के मर मर के आगे आना के में कुछ कामयाबी भी, और गिनती की औरतों को। तो अभी जब तक ये पेट्रियार्कल सिस्टम और ये तबकाती निज़ाम रहेगा, मर्द एडवांटेजियस पोजिशन में रहेंगे, वो सब कुछ करके भी बच जाएंगे, क्योंकि हमने तो ज्यादा तौर पर कोशिशें की इन लोगों के खिलाफ, लेकिन हम कुछ नहीं कर सकते। जी शुक्रिया। तो ये मेरा मतलब ये पैट्रियार्कल सिस्टम को खत्म करें और तबकाती निज़ाम को खत्म करें। जब तक हम इसे पॉलिटिक्स से नहीं जोड़ेंगे, देखिए सिर्फ जेंडर की बात करने से कुछ नहीं होगा, हमें पॉलिटिकल ग्राउंड पे उसको देखना होगा। अभी रिया राज ने बड़ा अच्छा एक कमेंट दिया है कि फैमिलीज डू नॉट डिस्कस इट ओपनली बिकॉज फैमिलीज थिंक इट इज विल रुइन देयर फैमिली रेपुटेशन। हमारी वही इज्जत और उसका बहुत है। तो इसके हवाले में इसके हवाले से मैं रिक्वेस्ट करूंगी ताहिर अब्दुल्ला साहिबा से कि मैं अगेन क्यों चाह रही हूँ यू नो कॉन्शियसली कि हम अपने अपने घर की बात करें। हम हमेशा समझते हैं ये दूसरे घर में हो रहा है, दूसरे मोहल्ले में हो रहा है, हमारा इशू नहीं है। तो आपका इसके बारे में क्या ख्याल है, हम किस तरह अपनी खवातीन को इनकरेज करें, अपने मर्दों को इसके बारे में तैयार करें कि वो सुने और समझे कि हम खवातीन जो जब शिकायत करती हैं इसके बारे में, तो हमारा हम इस हमें ये मत कह दें कि अच्छा घर बैठ जाओ, अच्छा दुपट्टा लो, चादर लेके जाओ, बुरका पहन के जाओ। बस हम किस तरह इनकरेज फील करें टू शेयर आर एक्सपीरियंस और बिकम अवेयर टू टेल आर सन not to do this, this is harassment if you do this kind of culture. So ji Tahir Abdullah sahib, main aap se guzarish karungi. Ji bahut sare sawal ikatthe ho gaye hain aur chat box mein bhi sawal 10 sawal aa rahe hain. Mera nahi mujhe nahi malum ke kitna waqt hai in tamam sawalon ke jawab dene ke liye, lekin ye jo khandan ke andar ek khamoshi hai auraton ki aur bilkhusus naujawan auraton ki bachiyon ki, uski ek to wajah yahan pe chat box mein kisi ne bayan kar di ke खानदान की इज्जत का सवाल उठ जाता है, लेकिन एक और वजह भी है और मैं जरा खुलकर बात करना चाहती हूँ। ये लफ्ज मुश्किल है, लेकिन मैं समझती हूँ कि इसके बारे में भी जिक्र करना बहुत जरूरी है, और वो ये है कि इंसेस्ट होता है हमारे खानदानों में। तो जब खानदान के अंदर इंसेस्ट हो रहा है, मैं किसके पास जाऊंगी बाहर की जिंसी हरासानी के बात करने के लिए? It is impossible to go to the men in my family to report sexual harassment because of incest happening in front of my eyes and perhaps to me also. So, ek to incest ki baat ho gayi, aur ye sirf aapka driver nahi, aapka khansama nahi, aapka mali nahi, ye aapke ghar ke afraad, aapke rishtedar, hatta ke walid, bhai, dada, चचा, ताया, जो जो आपके घर के अंदर हैं मौजूद या आते आना जाना है जिनका, वो इंसेस्ट कर रहे होते हैं। मेरे पास साहिल के फिगर्स मौजूद हैं, और ये पढ़ने से ताल्लुक रखता है कि साहिल ने किस तरह इस चीज को क्रूअल नंबर्स के अंदर जालिम अदाद-ओ-शुमार का जिक्र आया, तो मैं कहती चलूं कि जिनसी हरासानी करना एक ऐसा जुर्म है जिसके बारे में अदाद और शुमार जमा करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वास्ट मजॉरिटी अक्सरियत इस जुर्म की ऐसी है जो कि रिपोर्टेड नहीं है, ना मीडिया के अंदर और ना पुलिस थानों के अंदर। इसको एक बहुत अगर दर्जा बंदी की जाए वायलेंस अगेंस्ट वुमेन एंड गर्ल्स एंड ट्रांसजेंडर्स की, तो इसको एक कमतर दर्जा दिया जाता है कि जी अच्छा घोल लिया, हाथ लगा लिया, जिस तरह के बाकी सब पैनलिस्ट ने भी बात की है। तो ये शुक्र है कि मैं रेप नहीं हो गई, शुक्र है मेरे ऊपर तेजाब नहीं फेंक दिया गया, शुक्र है मुझे नौकरी से नहीं निकाल दिया गया। तो खवातीन को नौकरी से निकालना भी वायलेंस अगेंस्ट वेमेन के जुमरे में आता है। मैं समझती हूँ कि वो बॉस जो कि दफ्तर में या खेत में या फैक्ट्री में कहीं भी अपनी अपने अपनी सबॉर्डिनेट के साथ
जिनसी हरासानी कर रहा है और वो सहती चली जा रही है सिर्फ इसलिए कि वो गरीब है और उसको वो नौकरी चाहिए है। गरीब ना भी हो वो नौकरी उसको चाहिए है, वो तनख्वाह वो अपने पूरे घर की किफालत कर रही है उसको वो चाहिए है। तो लिहाजा कानून साजी का सवाल आया था कि भाई कानून है लेकिन इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हो रहे, उन पर अमल दरामद क्यों नहीं हो रहा, अमली जामा क्यों नहीं पहनाया जा रहा, इसलिए कि हमारे यहाँ पैरेलल सिस्टम्स ऑफ जस्टिस हैं, जिरगा और पंचायत भी साथ चलता है, मजहबी कानून भी फेडरल शरीयत कोर्ट और काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी के तहत चलते हैं, साथ साथ सिविल लॉ और क्रिमिनल लॉ भी चलता है, पीपीसी और सीआरपीसी भी चलता है। एक अजीब और गरीब खिचड़ी है जिससे हमें निकलना होगा, उससे जब तक हम जिरगे और पंचायत से नहीं निकलेंगे उस वक्त तक कोई भी कानून का इतलाक सही तरीके से नहीं हो सकता। एक सवाल आया है कि मजहब में मिसोजिनी है। देखिए ये आज का मौजू नहीं है क्योंकि आज जिंसी हरासानी के बारे में गुफ्तगू हो रही है, इसको फिर अलहदा उठा के रख देते हैं, लेकिन ये सवाल अहम है और इस पर तवज्जो देनी अहम है। मैं मुंतजमीन से गुजारिश करूंगी कि आप इस सवाल को लीजिए और उठाएं। एक और सवाल आया था कि लोग पैसे देकर अपने दे पे मनी एंड दे पे द विक्टिम एंड दे गेट फॉरगिवनेस, इसका मतलब ये है जो कि बात लफ्ज नहीं इस्तेमाल किया गया, किसास और दियत के जो कवानीन हैं उनका गलत इस्तेमाल हो रहा है और बिलखसूस औरतों और बच्चियों और ट्रांसजेंडर्स के खिलाफ जिंसी तशद्दुद जिसमें जिंसी हरासानी भी शामिल है उसमें आता है, उसकी हद यहां तक चली जाती है कि शाहजेब और शाहरुख का जो मामला आता है तो पैसे देकर हम तो कत्ल भी माफ करवा लेते हैं। जिंसी हरासानी किस खेत की मूली है? एक मुझे लाहौर में पता चला अभी चंद माह कबल, पुलिस ने एक रेपिस्ट को अपने दफ्तर में एक ही कमरे में रेप सर्वाइवर के साथ बिठा कर कहा तुम शादी कर लो इससे, और उस रेपिस्ट ने इसरार किया कि वो अपनी रेप विक्टिम सर्वाइवर के साथ शादी करेगा। सोचिए जरा, सोचिए जरा, दिल दहल जाता है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि ये है प्राइवेटाइजेशन ऑफ जस्टिस। अमीर लोग किसास और दियत के कानून से गलत फायदा उठाकर एक्सप्लॉयटेशन उसका इस्तेसाल करके उस कानून को, इस कानून को बहुत गौर से देखना पड़ेगा, इसमें तब्दीलियां लानी पड़ेंगी। खवातीन और बच्चियों और ट्रांसजेंडर्स के खिलाफ जो जराइम हो रहे हैं उनको मुबर्रा करना पड़े, उनको निकालना पड़ेगा किसास और दियत से। और आखिर में मुझे नहीं मालूम कि मेरी बारी दोबारा आएगी कि नहीं आएगी, मैं ये कहना चाहती हूँ कि जब हम इंसानी हकूक हमारे आईन के अंदर हैं, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद हैं, ह्यूमन राइट्स आर वेरी मच अ पार्ट ऑफ आर कॉन्स्टिट्यूशन, व्हाई आर दे नॉट इन द करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक्स एंड व्हाट इज एजुकेशन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान। मेरी किताब पढ़ लीजिएगा टेक्स्ट बुक्स ऑफ हेट और पीस, और पीटर जेकब ने भी बहुत काम इसी मौजू के ऊपर कर रखा है। तो ये उनकी फनेटिक लिटरेसी, एजुकेशन वर्सेस फनेटिक लिटरेसी, और इस तरह की बहुत सारी रिपोर्टें मौजूद हैं, तहकीक हो चुकी है, हमारी रिकमेंडेशंस मौजूद हैं, कोई हुकूमत सुनने वाली तो होती। और बिल्कुल आखिर में मैं अपनी दोस्त, अपनी बहन, अपनी साथी जिद्दोजहद में हम लोगों ने सड़कें नापी हुई हैं महनाज रहमान के साथ हाथ जोड़कर दस बस्ता माजरत करते हुए थोड़ी सी जसारत करूंगी, महनाज थोड़ी सी जसारत करूंगी, मेरी साथी, मेरी कॉमरेड, मैं अपने साथी करामत साहब को औरत नहीं कहती, मैं फखर से उनको एक मर्द साथी और हिमायती और सपोर्टर और एलाई कहती हूँ। आई डोंट वॉन्ट अस टू स्टार्ट चेंजिंग आर सेक्स अनलेस वी वॉन्ट टू गो फ्रॉम बींग अ मेल ट्रांसजेंडर इनटू अ फीमेल ट्रांसजेंडर और समथिंग लाइक दैट, दैट इज अ सेपरेट इश्यू, बट फॉर मी I am proud to number Karamat Ali as a feminist mindset male person. Thank He is you. A man, proud yeah. to be a man, and we are proud to have him as a supporter of the feminist mindset. Thank you so much, Tahiraji. Aapne bahut important baat ki to raise up feminist mindset. It's very important, and that's why I really want to rephrase my question: how we make
sure, our son, our brothers, our fathers, they are feminists, and feminism is not a Western culture. How we make sure to talk and discuss these issues in, or again, our families level. You know, we are talking about laws, we are talking about this everything, but how we make sure our son, our daughters, they are free, feel free to discuss about this. So I will request Dr. Tahira Kazmi and then Natasha, because we hardly have less than 20 minutes and there are so many questions are coming. So Tahira Kazmi, aap thoda sa iske baare mein baat kare, phir Natasha, then uske baad bhatti sa aapko de dungi. Because yes. Feminism को एक negativity के साथ जोड़ दिया गया. It is so much negative stigma. You know what? That since I started writing, the people are telling me that okay, we believe in women rights, but we are not feminist. So I get surprised sometimes. यार ये हमारी एक बहुत बड़ी actress है, उन्होंने सरवत गिलानी, उन्होंने TV पे भी कहा कि I believe in women rights, but I'm not feminist. Because feminist has a negative stigma. And you know what stigma it is? I discovered that they think that feminism means that you are a lesbian woman. You don't have interest in the men. Either you are against men, or you hate men, or you want to keep the relation only with the, you know, so many, my messenger is full of these questions. Are you lesbian? And I get surprised. I always tell them, why can't I love my father, I love my brothers, I love my son, okay? And is mein husband bhi aa sakte hain, aur kya aate hain. So negativity has been attached to the word feminism movement. That's why it is not going anywhere. And second thing is that think and ask one question, who is the privileged class in this feminism? Men are the privileged. Why they should change it? Lawmakers are the men. Policy makers are the men. State is run by the men. So, unko to koi takleef nahi ho rahi. Jinsi tashaddud se aadmi to affect nahi ho raha. Ye sari baatein jo sadkon pe, gharon pe, sara kuch hoti hain, unki sehat pe to koi asar nahi ho raha. To kyun is movement ko acknowledge karein? Kyun law banayein? एक हकीर सी मखलूक औरत है, चलती रहे, चीखती रहे, अरसे से चीख रही है. मेरी एक डॉक्टर दोस्त है, और ये बात ताहिर अब्दुल्ला के उसमें जवाब में मुझे याद आई. उसको उसके फादर ने रेप किया, और उस वो किसको बताती? तो उसकी फैमिली में जब ये बात, यानी थोड़ी बहुत उसकी माँ ने शोर मचाया, तो फिर चचा ने फौरन से अपने बेटे से शादी की ताकि उसे उसके बाप से बचाया जा सके. एक और मेरी कुलीग है, उसकी छोटी बहन को 5 साल की उम्र में उसके मामू ने रेप किया, और माँ ने घर में इस बात को छुपा लिया कि अब मैं अपने भाई के खिलाफ कैसे जा सकती हूँ. सो व्हेन द शेम एंड ब्लेम कल्चर इज सो मच के जो बच्ची है वही. अच्छा, मैं आपको अपनी बात बताती हूँ. मैंने बचपन में रूरल एरिया में सफर किया हुआ है. मैं छोटी सी बच्ची थी, 5-6, और मुझे अभी तक ये याद मेरे जहन में ताजा है कि हम टांगे पे जा रहे थे शहर की तरफ, और हमारे पीछे एक आदमी साइकिल पे ला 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 गाना गाता हुआ, और ही रिमूव्ड हिज शलवार. तो मेरे साथ जो मेरी बड़ी थी मुमानी खाला, उन्होंने फौरन मेरे आंखों पे हाथ रख लिए कि बच्ची ये ना देख सके. तो मुझे बताइए, शर्म उस शख्स को आनी चाहिए थी या शर्म हमें आनी चाहिए थी? आज अगर मेरे सामने ये कोई करे तो मैं वहीं उतर के उस आदमी को यहाँ से पकड़ लूंगी और उसे कहूंगी कि तुझे बड़ा शौक है मुझे कुछ दिखाने का. ये व्हाट इज दिस? सो व्हेन द मेन आर प्रिविलेज, and the privilege is of the patriarchy society. So jaise Mehnaaz Rehman keh rahi hain, we have to change the patriarchy society, we have to change the power imbalance. This is power imbalance. So we have to bring the balance in the society, then we can make rules. Aur aakhri baat ye hai ki jab koi aurat rape hoti hai to khabar chalti hai, ek aurat rape kar di gayi. Ye kyun nahi kehte 4 fulane mardon ne usko rape kiya? शर्म क्यों नहीं दिलाते उन 4 मर्दों को?
क्यों नहीं कहते कि ये आदमी था जिन्होंने मिलकर सड़क पर से रेप किया या घर में रेप किया या फलाने ने रेप किया। शर्म फिर भी औरत को दिलाई जाती है, आधी रात को घर से निकली इसलिए वोटर वे पे रेप हो गई। और वो जो आधी रात को जंगल में फिर रहे थे भेड़िए बन के, वो कौन थे? वो मर्द थे, लेकिन उन्हें शर्म दिलाने वाला कोई नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, हमें जरूरत है कि हम बिल्कुल अपने नैरेटिव्स को चेंज करें और बयान करें। नताशा भी ने भी यू नो चैट में ये रिमार्क्स दिया, शी हैज रेजोनेट सो मेनी स्टोरीज। सो नताशा प्लीज, मैं चाहूंगी आप भी इसके बारे में कुछ करें, उसके बाद मैं भट्टी साहब से कहूंगी। वो लास्ट पैनल डिस्कशन हमारी हो गई है और कुछ सवाल जो है आप भी कुछ कर दीजिए। नताशा, over to you, और इसके बाद फिर मैं भट्टी साहब को कहूंगी। जी, थैंक यू वेरी मच। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आई वुड लाइक कंटिन्यू, क्योंकि ये सारी की सारी जो बातें मेरे से सब पहले हवातीन ने की हैं, सब की सब दे आर लाइक फैक्टर्स, यू नो इट्स जस्ट नॉट वन रीजन, वी कैन नॉट पॉइंट आउट वन रीजन कि इसकी वजह से वी आर नॉट एबल टू टॉक। सो देयर इज दिस लैक ऑफ एजुकेशन, वी डोंट एजुकेट। एजुकेशन में से मुराद फिर सिर्फ औरतों को नहीं आ जाता, बिकॉज सिंस आई वॉज अ चाइल्ड मेरी मामा कहती थी कि मेरा बड़ा दिल करता है मेरी बेटी को कराटे आते हो। दिस वॉज हर हिडन मैसेज टू नो दैट आई हैव टू प्रोटेक्ट माई सेल्फ, बट देर इज नो वे दैट वी टीच मैन। अभी मोटरवे के वाक्य के बाद हैंग द रेपिस्ट चला है, मगर जैसे ही हमने कहा कि नहीं हैंग नहीं करो, उसको पढ़ा लो, तो उधर फौरन सब लोगों के ना तोते उड़ गए कि क्यों। मैं बताती हूँ क्यों, क्योंकि हमारे पास 5 साल बच्चा है वो भी हरासर बन रहा है, हमारे पास 80 साल का बुजुर्ग है वो भी हरासर बन रहा है, आपके पास स्ट्रीट चिल्ड्रन जितने भी आपके जिनके घर बार नहीं है उनमें से 9 में से 10 बच्चे एक में एक आदमी से वो रेप हो चुके हैं। तो और वो अब वो ही बच्चे बहजाते खुद अब वो खुद रेपिस्ट बन रहे हैं। तो क्या मैं अब 15-15 साल के बच्चों को 10-10 साल के बच्चों को हैंग करना शुरू कर दूं? वी नीड टू थिंक अबाउट इट दैट वी कैन नॉट जस्ट सिंपली हैंग एंड से कि चलो खत्म, एक मर गया और मुआशरा ठीक हो गया है। सो वी व्हेन टॉकिंग अबाउट एजुकेशन वी नीड टू थिंक अबाउट इट, व्हेन वी टॉक अबाउट सेक्सुअल इम्बैलेंस इन द सोसाइटी we need to understand that we as women we are angry and we need to talk about our concerns, but it is not our job also to teach men. So this is where the institution comes. Institution ko khayal rakhna chahiye ki aap keh to rahe hain ke chale mujhe pata nahi tha. This is Imran Khan who said after an interview when he was told that 9 out of 10 children are being molested on the street, they are being raped, and he's like, ओह मुझे तो पता नहीं था, मगर हम लोग इसके बारे में कुछ करेंगे। क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं करके, लॉ एक पास करके उन्होंने कोई तीर नहीं मार दिया, मुझे नहीं लगता कि तीर मार दिया। जब तक मैं एक पाकिस्तानी लड़की होने के नाते, मिडिल क्लास लड़की होने के नाते, मैं घर आके ये अपने माँ बाप को नहीं बता सकती ना, मैं अपनी माँ खासकर माँ से शुरू करके अपने बाप के साथ ये नहीं कह सकूंगी ना कि फलाने ने मुझे इस तरह छुआ है, तब तक कोई आज़ादी नहीं है, हमारे पास कोई लिबरेशन नहीं है। और इसका हल अब फैमिलीज की तरफ भी आता है, लाइक एज इंडिविजुअल व्हाट माय कैपेसिटी इज एज अ फादर, एज अ मदर, एज अ पेरेंट, इज टू प्रोटेक्ट माय चाइल्ड एंड गिव देम द प्रोटेक्शन इन कम्युनिकेशन। सो यू और आई एज अ चाइल्ड आई मस्ट फील दैट माय पेरेंट्स हैव गॉट माय बैक, यू नो व्हेन आई विल नो दैट, आई नो दैट स्टोरीज दैट वेयर चिल्ड्रन हैव बीन टच्ड रॉन्गफुली, they went to their parents and they did take actions. Now that those children are growing up better with trauma, but still, you know, they are living better compared to those children who are scared, who are so confused, and they are just thinking, where did I go wrong? Why my body is dirty and disgusting? And if any parent would tell them, tumhara jism tumhari marzi, this would not be the case. We would not raise depressed betiyan, depressed bete, sexually frustrated bete. We would actually have, you know, a better society if we are able to communicate that there are these social problems that we have as a society. But as individual, main ek aurat hone ke na ek ghar mein beti, maa, behen,
ससुराल वाली या कोई भी किसी भी आप आपका कोई भी एक आइडेंटिफिकेशन है, आप उस नाते से आप को इस बारे में बात करनी चाहिए. दो जुमले कभी भी आप कह लेना कि मुझे नहीं लगता कि औरत की गलती थी, सिंपल इतना ही कहना होता है, मगर बहुत बड़ा बात हो जाती है. और खासकर गवर्नमेंट को अभी मुझे लगता है, एक मेरा एक आखिरी आपको मैं एक्सपीरियंस बताती हूँ, फिर उसके बारे में फिर चलते आगे. 2 साल पहले मैं बाजार में थी, somebody tried to grow me. अब मेरे पास thanks to God, thanks to my own like struggle that I have got enough confidence that I turned around and I hit the man. He went away, ठीक है. अब इतने में क्या हुआ है? That there was this, it was very beautiful for me that a group of women, they gathered around me and they were like, are you okay? You did the right thing. These people should be beaten more. So there's this anger that is being developed in women and we need to actually think about it. Agar zyada ye nahi chahte na ki hum marches nahi nikale, hoon hara banao, to kam se kam ye itni izzat dena shuru kare ki hamare experiences ko sune samjhe aur uska hamari hifazat ki jaye, kyunki government ne to hifazat karni hai, yahi unka zimma hai, hamara to koi zimma nahi hai na. Hum logo ko abhi yahan par is panel ki bhi shayad zarurat nahi padni chahiye agar wo log apna kaam kar rahe ho, magar hum log apna अपने छोटे में जितना भी कर सकते हैं हम कर रहे हैं. अब ये उनकी भी बारी है कि वो भी करें जितना उनपे उनकी जरूरत है काम करने. थैंक यू अनिला. थैंक यू वेरी मच. विद विद जस्ट शॉर्ट करने के लिए इसको थोड़ा सा मैं क्वेश्चन लेना चाहूंगा. अगर दोस्त क्वेश्चन करना चाहते हैं या कोई अपनी राय देना चाहते हैं तो प्लीज हाथ उठाइए. मैं वन बाय वन साथियों को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो सवाल करें. जी रईस भाई. जी जरा शॉर्ट कोशिश कीजिएगा रईस भाई, शॉर्ट क्वेश्चन कीजिए. और मैं पैनलिस्टों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि शॉर्ट आंसर दीजिए ताकि ज्यादा दोस्त इस डायलॉग में शामिल हो सके. प्लीज आप मुख्तसर का सवाल है लेकिन इससे पहले मतलब मैं मौजूद ख्वातीन और अजीज साथियों ख्वातीन साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ. बहुत दुरुस्त और बहुत तल्ख हकायक को बयान किया गया और मैं एक मार्क्सिस्ट होने के नाते से जो मोहतरमा काजमी साहिबा ने इशारा भी किया था कि बेजबानों की जद्दोजहद का जो है उसको सपोर्ट किया जाता है. और लेकिन आपकी तमाम शिकायत बिल्कुल दुरुस्त और हकायक पर मबनी और झंझोड़ देने वाले. मैं ये समझता हूँ कि ये तमाम शिकायत और मुशाहिदात और आपके तजर्बात को समझूं और दिगर मर्द साथियों को भी बताऊं कि हमारे माशरे में ये जिंसी हरासानी की असल वजह क्या है. मैं ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाहूँगा बल्कि मैं अपनी जिम्मेदारी यही समझता हूँ कि इन ख्यालात को, इन मुशाहिदात को, इन जज्बात को आगे बढ़ाऊं और जहां तक भी और दूसरे साथियों को बताऊं. एक छोटा सा सवाल सिर्फ यही है कि हम जब अपने माशरे में जाते हैं, मैं जब भी पाकिस्तान जाता हूं तो मैं जब वहां हालत देखता हूं अपने कुर्बो जवार में गली गली सड़कों में गलियों में तो मुझे बहुत शर्मिंदगी होती है देख करके वहां पर खुले आम किस तरीके से ख्वातीन पर जो है वो घूरने से शुरू होती है बात, हाथ लगाने पर नहीं रुकती बल्कि और भी कभी अक्सर ज्यादा आगे बढ़ चली जाती है. तो मेरा सवाल ये है कि उन इलाकों में पाकिस्तान के जहां पर तालीमी जो मफायद है इस पूरी तरीके से नहीं पहुंचे हैं, जहां पर गैर तालीम याफ्ता ख्वातीन और लड़कियों की, बच्चियों की और बहुत सारी तादाद शायद इन ख्यालात को रिसीव करने के लिए मुतमन्नी हो, तो ऐसा कोई मतलब
ये जो मूवमेंट्स है उनको उन तक पहुंचाने का कोई रास्ता कोई है आपके पास? मतलब ये मेरा सवाल था। जी हमारी पैनलिस्ट बहाल, नोट कर लीजिए, मैं अगला सवाल लेता हूँ। मिस हमना है, हमना प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड देन यू कैन आस्क क्वेश्चन। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, बहुत ही फ्रूटफुल डिस्कशन थी और वी हैव सीन दैट यू नो इन लेटर रीसेंट इयर्स देयर इज अ लॉट ऑफ यू नो दिस फेमिनिज्म एंड लॉट ऑफ voice that we hear of women all across the world, but my question is ke hamare liye way forward kya hai, like can we just by raising our voices solve these problems, or will we have to engage men also in this process of change? How will we engage men in this in changing? If we have a problem from them, how are we going to engage them in this changing? थैंक यू हमना, थैंक यू मुसद्दक, काइंडली आप अपना क्वेश्चन कीजिए। थैंक यू। As somebody said right at the beginning that it's going to be a very difficult topic to discuss, and lots of us going to feel ashamed, it's going to put us to shame, and that is absolutely true. It is going to raise very difficult questions, and unfortunately one of them is going to be religion. Michael has raised quite a few points, and I think one of the ways which I think Hamna has just mentioned, what is the way forward? The way forward has to be that we face those difficult questions right in the eyes and do not shy away from them. And we must try and find the answer to those. And if there is a weakness in us somewhere, I think we should be big enough to accept that. I am the one, I am born Muslim, and I would accept that yes, there are loads of things in our religion which actually do bring us towards that. And there is no way that we can't shy away from that. Yes, there are loads of things which Islam did very good, and has then people have answered during this. And yes, they have come up with good answers to that, but there are lots of weaknesses as well. And unless we actually look into that, as a very young person, I had learned one saying from somewhere, and I have always kept that with me to this date. And I was told that your real friend is the one who tells you your shortcomings. And once you know your shortcomings, that is the only way you would become stronger. So if somebody is pointing out where our shortcomings are, I think we should embrace those shortcomings, and we should deal with them. And this is one of our shortcomings. It's a complex issue, but it's even more complex in the context of Pakistan, where the society is generally an exploiting society. Istehsal wahan pe har powerful, every powerful person is exploiting every weak person. Just look at any point. And my, finally, what I wanted to say to OPP was that if one of the subjects that I wanted to bring to this forum was at some point, and I think that should link in with this thing as well, is the child labor in Pakistan. Look, and particularly in there, the female servants, how they are treated. And I think that we need to understand, I think in the case of women, they are taught as the weaker gender, and that's how we treat it. So I think the challenge that we have is that these sort of topics are not an event for a day. This has to become a habit. This has to become that this is wrong, I am wrong, and I have to correct those. So I think the points that are raised there, I am the one, I look at my religion very, very clinic, very, very critically.
And I think we need to look at it. We don't become non-religious. I think our Maulvi has got a lot to answer, a lot to answer. Anybody who just raises a question, that person is suddenly an infidel or is going to Jahannam and everywhere. But our Maulvi is the most depraved person. That person, I have heard a couple of muftis, somebody sent me some kind of a video. I was sick listening to that mufti sahab, that Maulvi sahab. Look at their mentality, what they do over there. So please look at it, look in ourselves and address our shortcomings, look into the eyes of that. And if there is something wrong, unless we correct it, it's not going to change. And at some point, finally, could we bring the subject of child labor in our country as well, please? That's also a big scandal, which has become like this is a norm. Child labor in our country is also a norm, and I think we should address that. Thank you for giving me so much time. Yeah, thank you, Musaddiq Sahib. You are very rightly said. We need to question everything, every religion, every ism. We need to question if it generates exploitation among people. So let me ask, take one question from Asfandiar, and then I would like to ask my panelists to respond to some of the questions. Yes, Asfandiar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sir, I'm Asfandiar from Balochistan. My question, Madam Tahira Abdullah se hai, sir. Sir, main khud matlab women ke bare mein, women rights ke bare mein aksar bolta hoon, outspoken hoon. कभी कभी घर में मेरी माँ भी मुझसे पूछती है आप क्या बोलते रहते हो सर. एक मतलब एक क्वेश्चन जो मैं डिफेंड नहीं कर सका फेमिनिस्ट का इस दफा या पिछले साल, कि मेरी जिसम मेरी मर्जी. नो डाउट ये वर्ड, ये स्लोगन बिल्कुल है, मतलब बिल्कुल जायज है अगर हम इसके मीनिंग्स पे जाए, इसकी डेप्थ पे जाए. लेकिन अगर हम पाकिस्तानी सोसाइटी के बारे में मतलब सोचें, यहाँ पर पिछले 73 साल से यहाँ पर डेमोक्रेसी अभी तक सही नहीं आई. तो आर्टली फेमिनिज्म के 10 या 30 साल हुए होंगे. मतलब हम अगर इस तरह हार्ड जाए, इस तरह स्लोगन, आई नो डाउट ये वर्ल्ड बहुत ही अप्रोप्रिएट है, लेकिन ऑलरेडी फेमिनिस्ट आर टेक्ड विद नेगेटिव वर्ड्स. अगर हम अपने आप को थोड़ा हल्का रखें, अपने स्लोगन्स को थोड़ा हल्का रखें, तो जो बुनियादी मसले हैं औरतों को, तो हम उनको डिफेंड और ज्यादा कर सकते हैं. ना कि सर अगर हम ज्यादा हार्ड जाए तो शायद हम सोसाइटी में फिर हमको ये लोग भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे. थैंक यू. थैंक यू संध्या. यस, कैन यू प्लीज एनीवन फ्रॉम आवर पैनल, ताहिरा मेहनाज. जी, मैं इस सवाल का जवाब दूंगी कि हमें ये कहने की बजाय कि हम अपने स्लोगन्स को नर्म कर दें, आप इसका मतलब क्यों नहीं समझ लेते कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी का मतलब ये नहीं है कि मैं अपना जिस्म बेचना चाहती हूँ या मैं जिंसी फहाशी में मुलविस होना चाहती हूँ. ये मेरे लिए शर्म की मकाम है कि मुझे सिर्फ जिस्म का नाम दिया गया है. ये एक औरत के लिए शर्म का मकाम है कि आप पूरा पाकिस्तान एक औरत को सिर्फ जिस्म समझता है. खुदा का नाम लीजिए, मेरे पास दिमाग भी है, मेरे पास एहसास भी है, मेरे पास दिल भी है. और अगर जिंसी फहाशी करनी ही है तो क्या मैंने नारा लगा के करनी है? 4 साल पहले जब ये नारा नहीं लगता था तो क्या जिन्होंने अपना जिस्म इस्तेमाल करना होता था किसी भी एक्टिविटी में, क्या वो इस्तेमाल नहीं किया जाता था? पहली बात. दूसरी बात ये कि जब ये जिस्म इस्तेमाल होता है तो उसे इस्तेमाल करने वाला मर्द होता है, उसका दूसरी तरफ उसका एक पार्टनर भी होता है. तो आप ही समझ लीजिए कि अगर हम जैसी बेशर्म औरतें बेशर्मी पे उतर ही आई हैं तो आप ख्याल कर लीजिए, आप जिंसी फहाशी में मत इन्वॉल्व हुई है. जिन मेरा जिस मेरी मर्जी का मतलब यह है कि इसे हाथ मत लगाओ, मैं हाथ तोड़ दूंगी. इसे आग मत लगाओ, इसे चूल्हे में मत जलाओ. इसे थप्पड़ मत मारो, इसे घूंसे मत मारो. इसको चुटकी मत काटो, इसको किसी भी ऐसी चीज, इसे करंट मत लगाओ,
तुम्हें इसका हक नहीं है, ये खरीदी हुई चीज नहीं है, ये एक जीते जाते इंसान का जिस्म है जिसको उसने खुद संभालना है, अपनी इज्जत के साथ, अपने ख्याल के साथ, अपनी मर्जी के साथ। इसका मतलब अपना जिस्म बेचना नहीं है। और सॉरी टू से कि मर्द तो मर्द, पाकिस्तान में बैठी हुई ज्यादातर औरतें भी यही मतलब समझ रही हैं, जो कि एक टर्म सुन लीजिए कि जो हिमपैथी का शिकार हैं। और ये हिमपैथी है सिंपथी और एम्पैथी जैसी, कि उन्हें हर वक्त यही नजर आता है, हाय बेचारा आदमी, देखो कमा के लाता है, खिलाता है, और अगर सारे दिन का थकावा आता है, और अगर दो थप्पड़ मार लिए या कुछ कर लिए। ये डोमेस्टिक अब्यूज के मुतालिक है। तो बहुत सारी खवातीन भी ये कहती हैं, देखो ना ये वैसे तुम लोग नारा कितना गलत लगाते हो, मेरा जिस्म मेरी नर्जी, इससे फहाशी की बू आती है। तो दिमाग खराबी यहाँ पे है, ये खराबी आप लोगों को दूर करनी है, हमें नहीं। हमारा मतलब ये है कि हमारे जिस्म को छोड़ दीजिए हमारे हाल पे, और इसका कहीं से भी मतलब फहाशी नहीं है। प्लीज ट्रेन योर सेल्फ। थैंक यू जी। ताहिरा अब्दुल्ला, आप कुछ कहना चाहेंगी या महनाज जी? कुछ सवाल आए हैं तो उनका मैं समझती हूँ कम अज कम एक्नॉलेज करना जरूरी है। अब तो आपके पास इतना वक्त तो नहीं है कि जवाब दिया जा सके। सबसे पहले रईस सारिम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने एक नया एस्पेक्ट, एक नया डायमेंशन दिया है। मैं समझती हूँ कि दो घंटे काफी नहीं है इस मौजू के, और इस इश्यू की वसत है कि इस वक्त में चार पैनलिस्ट के साथ हर एक को इन डेप्थ सुनना बहुत मुश्किल है, लेकिन आपने एक निहायत अहम रुख पहलू की तरफ तवज्जो दिलाई है। द मार्क्सिस्ट इश्यू, द मार्क्सिस्ट अप्रोच टू फेमिनिज्म एंड सेक्सुअल हरासमेंट एंड वायलेंस अगेंस्ट वेमेन गर्ल्स एंड ट्रांसजेंडर्स, ये तल्ख आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, ये तल्ख हकायक हैं, और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं समझती हूँ कि ऑर्गेनाइजर्स के लिए ये है कि वो किस तरह आगे बढ़ना चाहते हैं इन मौजूआत के साथ। हमना साहिबा, वे फॉरवर्ड, मैं अपने इससे पिछले राउंड में मैं कह चुकी हूँ कि एजुकेशन पॉलिसी, एजुकेशन करिकुलम, एजुकेशन टेक्स्ट बुक्स, टीचर्स ट्रेनिंग, पेडागोजिकल मेथड्स, क्योंकि मेरी जनरेशन और मुझसे ऊपर वाली जनरेशन और मेरे से इमीडिएट फॉलोइंग जनरेशन, मैं समझती हूँ का वक्त अब गुजर चुका है। सवाल आ रहे हैं कि तुम लोग अपना नारा हल्का क्यों नहीं कर लेती, उसका तो जवाब मिला है, एक जवाब मिला है, बहुत सारे और जवाब भी दिए जा सकते हैं, लेकिन वक्त ऐसा है कि मैं उस सवाल को अब नहीं उठाऊंगी। लेकिन वे फॉरवर्ड में अब हमना साहिबा, मैं समझती हूँ कि हमें अब नौजवान नस्ल और जो छोटे छोटे बच्चे और बच्चियां हैं, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो आजकल पढ़ रहे हैं, और वो 24 मिलियन जो कि आउट ऑफ स्कूल हैं, बिलखसूस देही इलाकों में, रूरल एरियाज में, बिलखसूस कच्ची आबादियों में, शहरों शहरी इलाकों में, बिलखसूस वो जिनको मवाक़े नहीं मिले, डिप्राइव्ड ऑफ अपॉर्चुनिटीज, उन पर तवज्जो देनी जरूरी है। और हमने सारा काम कर रखा है, मेरे पास इस वक्त कम अज कम 15-20-25 ऐसी रिपोर्टें हैं जो कि रिकमेंडेशन से भरी हुई हैं। मैंने सबको बोर्ड नहीं करना चाहा, वरना हमारे पास बहुत कुछ मौजूद है। छोटे बच्चों और बच्चियों को अपना दिफा करना भी सिखाया जा सकता है, किस तरह अपनी हिफाजत की जाए अगेंस्ट वायलेंस एंड सेक्सुअल हरासमेंट। मुसद्दिक साहेब जी, आपने और माइकल ने have raised the issue of religion. I have already replied in the chat box that this is a separate subject. It needs a more than two, in fact, it needs a 3-hour session on its own to talk about religion. Isko hum bilkul ignore nahi kar sakte, under the carpet nahi brush kar sakte. You are absolutely right. But how can we, एक खिचड़ी तो नहीं हमने पकानी ना, इसमें गड़मट करना। मौजू था सेक्सुअल हरासमेंट, उसके साथ फिर हया और गैरत आ गई, उसके साथ रेप आ गया, उसके साथ बहुत कुछ और आ गया। तो आई रियली डोंट वांट अस टू मेक अ हॉचपॉच ऑफ टुडेज सब्जेक्ट इन ऑर्डर टू डू जस्टिस टू द सब्जेक्ट दैट वाज केप्ट फॉर टुडे, द टॉपिक दैट वाज असाइंड टू अस। आई थिंक दैट इज द रीजन दैट नन ऑफ अस हैज ब्रॉट इन द इशू ऑफ रिलीजन to discuss religion, especially the problematic verses which have been named and numbered and quoted by Michael, and you have very, very
clearly said difficult questions. I also agree with you. Child labor is a very important issue. By the way, I'm a co-petitioner in the Tayyuba case in Islamabad. We lost in the district courts, we won in the high court, and then we lost again in the Supreme Court. Woh kisi aur din ke liye utha rakhte hain, Musaddiq Sahib, but thank you so much for even mentioning it and bringing it to everyone's notice, bringing it onto the front burner, which is where it needs to be. Thank you. Thank you. Asfandiyar Saab ka jawab mil chuka hai. Thank you. Thank you very much. Ms. Rose, please ask your question. I want to say meanwhile one thing, just the way forward as like somebody asked that, what's the way forward? Yes, please. Hi. The way forward is that we have to stop the men. The men should stop the men. It's the now social responsibility of every man, because we have cried enough. We have raised enough voice, but when all the worthy, knowledgeable men who realize the issue will not stop the men. Dekhe, sadak pe agar koi banda apne aap ko khuja raha hai, to aapka farz hai ki uske paas jaiye aur kahiye tum galat kar rahe ho. Agar jahaz mein koi aadmi air hostess ko ghoor rahe hain, to jo wahan nahi ghoor rahe, उनका फर्ज है कि वो उन मर्दों के पास जाएं और कहें तुम गलत कर रहे हो. अगर जो टच करते हुए किसी को देखता है उसको वहीं उसका हाथ पकड़ना चाहिए, तुमने गलत किया है, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है, ये अब आपकी जिम्मेदारी है अपने कबीले को रोकने की. ये ओनस अब आपके कंधों पर रखा हुआ है, ये वजन मैं आपके कंधों पर डालना चाहती हूँ कि हमारे माशरे के जो मर्द जो चेंज लाना चाहते हैं वो उनका हाथ पकड़ें, उन्हें सिखाएं. बहुत सारे लोगों ने कहा है कि बचपन से अपब्रिंगिंग होनी चाहिए, लेकिन बचपन से अपब्रिंगिंग कैसे होगी जब उनका बाप ये सारा कुछ कर रहा होगा या उनका भाई ये सारा कुछ कर रहा होगा. तो बेटे ने अगर बाप को देखा है या छोटे भाई ने बड़े भाई को देखा है, तो अपब्रिंगिंग माँ नहीं कर सकती अकेले, वो वहीं पे फेल हो जाता है. हमें हाथ पकड़ के रोकना है, हमें हाथ पकड़ के सिखाना है, हमें नहीं Thanks. मर्दों को. थैंक्स डॉक्टर ताहिरा. रोज प्लीज अपना सवाल कीजिए, फिर मलिक इखलाक साहब भी हाथ उन्होंने खड़ा किया हुआ, उनसे मैं सवाल लूंगा. जी रोज. शुक्रिया बहुत बहुत मुझे बात करने का मौका दे रहे हैं. मुझे याद है कि मैं अभी पाकिस्तान में नहीं हूँ, लेकिन जब पाकिस्तान में थी तो मैं इतने बड़े एक इदारे में काम करती थी. मैं नाम नहीं लेती, मगर मुझे मालूम है, आमिर सर को पता होगा, मैंने बताया है उनको कि उस इदारे में इतना बड़ा इदारा, और जिसमें वो हमारे प्रोड्यूसर्स जो थे जब बात करते थे या इस तरह, तो उधर भी हेरासमेंट की जाती थी. और मुझे अच्छी तरह ये याद है वहाँ पे, क्योंकि मैं एक क्रिश्चियन लड़की थी, माइनॉरिटीज में आती थी, और वहाँ पे इस तरह के हेरासमेंट्स जो की जाती थी उनको जिहाद समझ के किया जाता था. और बहुत सारी ऐसी लड़कियां थी जो इस तरह के वो खौफ से वो बताती नहीं थी, और वहीं पे वो इस सिलसिले में नहीं बात करती थी क्योंकि उनको डर लगता था कि हाँ अगर हम कुछ कहेंगे तो हमारी फैमिलीज को कम्प्लीटली वो इस तरह कर दिया जाएगा कि हाँ हाँ तुमने मजहब के बारे में ये बात कर दिया या इस तरह, और फिर वो हेरासमेंट जो है वो फिर मजहब की तरफ आ जाती है. आप समझ रहे हैं मैं जो कहना चाह रही हूँ ना? जी बिल्कुल. तो, बिल्कुल रोज. तो इस तरह तो मुझे याद है कि मैंने ये अपना जो जॉब था मैंने इसी वजह से खत्म किया था, क्योंकि हमारे प्रोड्यूसर साहब और इवन के हमारा ड्राइवर जो कि मुझे अपना भाई कहता था मैं आपका भाई हूँ, हमारा ड्राइवर जो मुझे घर मेरे ऑफिस की गाड़ी से मुझे घर छोड़ के आता था. तो जाहिर है रात ड्यूटी करते वक्त रात हो जाती है, तो फिर रात के वक्त जब छोड़ के आता था घर, तो मुझे याद है एक दफा दरवाजा खोलते हुए ऐसे मेरे जिस्म के साथ हाथ जोड़ के, तो दरवाजा खोलना कार का या इस तरह, नहीं नहीं मैं खोल देता हूँ कोई बात नहीं आप मत खोलिए. तो
तो इस तरह की बातें जो है, मुझे अभी भी आपके सारी बातचीत से मुझे सारा कुछ याद आ रहा है। मुझे बड़ा दुख होता था कि मेरे दिल में ये बात मैं क्यों किसी से नहीं कर सकी हूँ, मैं क्यों उसके मुंह पे थप्पड़ नहीं मार सकी हूँ, मैं क्यों, बहुत मुझे मेरे दिल के अंदर ये छुपा हुआ है और मुझे बहुत गुस्सा आता है कि मैं क्यों उससे इस तरह का अपना नहीं ले सकी, अपना रिवेंज आप कह सकते हैं। तो ये वाली चीजें जो अभी आप बात करते हैं तो अभी मेरे दिल में वही बातें आती हैं। अभी मुझे अपने जैसे बहुत सी लड़कियां, छोटी बच्चियां नजर आती हैं और मुझे याद है कि मेरी एक मेरी छोटी बहन को बाजार में जाते हुए भी एक आदमी ने घूरा था और मैंने उसका गिरेबान पकड़ा था। उस वक्त मुझे खुशी हुई थी कि मैंने कुछ तो किया है। मैंने कहा था, क्या देख रहे हो, क्यों घूर रहे हो मेरी बहन को? मेरी बहन बहुत छोटी थी उस वक्त, सबसे छोटी बहन, तो उसको इतने ऐसे गौर से ऐसे घूर रहा था क्योंकि वो छोटी थी, उसने दुपट्टा ऐसे भोली वो नहीं लिया था सही से, तो उसको फिर मैंने उसको पकड़ा था। और जो मुझे अभी खुशी होती है कि हाँ मैं कुछ तो कर सकी उसके लिए। और फिर दूसरी बात ये कि मेरा सवाल ये भी है कि क्या हम, मुझे अब मैं यहाँ पे यूरोप में हूँ, मुझे बहुत ज्यादा यहाँ पे ऐसा कोई एक्सपीरियंस नहीं हुआ, बिल्कुल एक्चुअली नहीं हुआ यहाँ पे कि जैसा मैं उधर एक्सपीरियंस करके आई हूँ, ये ऐसा क्यों है कि हमारे पाकिस्तान में ही ज्यादा ऐसे मर्द हैं जो इतने वो फ्रस्ट्रेटेड हैं? तो इतने ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड क्यों है? क्या इसके पीछे कोई कहानी है? क्या इसके पीछे मजहब है? क्या इसके पीछे क्या चीज है? मुझे मुझे ये वाली बात जरूर समझ आनी चाहिए थोड़ा बहुत। जी रोज, बहुत शुक्रिया। आपके दो सवाल बड़े इम्पोर्टेंट हैं और मैं चाहूंगा कि मैं अखलाक साहब के पास जाने से पहले इन दोनों सवालों के जवाब लूं अपने पैनलिस्ट से, क्योंकि जो माइनॉरिटी की औरत है उसको वो इसलिए नहीं बोल सकती क्योंकि फिर तोहीने मजहब का इल्जाम लगा के उसकी खानदान के साथ कुछ किया जाएगा। और दूसरी बात ये कि फ्रस्ट्रेशन हर माशरे के मर्द में है, लेकिन हमारे माशरों में साउथ एशिया में खा उसका ताल्लुक किसी रिलीजन से हो या दूसरे रिलीजन से, ये क्यों है? जी मेहनाज, मेरा ख्याल है मैं ही जवाब दे दूं। मेहनाज has left, please the under Tahira please. ओके ओके, मेरा ख्याल ये है कि डॉक्टर ताहिरा थोड़ा सा शॉर्ट कीजिए, शॉर्ट जवाब दीजिए। जी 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 बिल्कुल। मैं एक तो मेरा ख्याल ये है कि हमारे यहाँ आदमी को यानी मर्दानगी का तस्वीर बहुत ज्यादा है कि लाइक किसी भी औरत की बॉडी शेमिंग करना, देखें असेंबली में खड़े होके औरतों को ट्रैक्टर ट्रॉली कह देना इतने बड़े लेवल पे, और आप कौम को क्या मैसेज दे रहे हैं? क्या आप किसी भी वक्त किसी औरत को कह सकते हैं? और औरत को ये मैसेज जाता है कि जब इतने बड़े लेवल पे सारा कुछ हो सकता है और किसी भी आदमी का हाथ नहीं पकड़ा जाता, किसी को भी सजा नहीं मिलती, तो किसको बताएं, क्या करें? और कल्चर ही ये है कि हर कोई जो है वो अपने आप को इस सिलसिले में आजाद समझता है और वो समझता है कि ये चीज है, ये मिल्कियत है। तो मिल्कियत का तस्वुर इतना ज्यादा है जिसके बारे में औरत नहीं बात कर सकती और फिर शर्म के मारे खुद ही चुप रह जाती है क्योंकि एक्यूज उसे बहुत किया जा सकता है। दूसरा, जो माइनॉरिटीज की आपने बात की, ये बिल्कुल ठीक है कि जब से माइनॉरिटीज जो है वो उन्होंने अपने आप को ये महसूस करना शुरू किया है कि वो एट रिस्क हैं, तो उनके लिए तो बिल्कुल भी नहीं। जब हम मुसलमान औरतें इतना कॉम्प्रोमाइज फील कर सकती हैं तो माइनॉरिटीज कैसे बताएंगी किसी को भी? जी ताहिरा अब्दुल्ला, नताशा आप कुछ कमेंट करना चाहेंगी इसके ऊपर? जी इसमें आई वुड एक्चुअली पुट कमेंट अबाउट द सेकंड पार्ट कि फ्रस्ट्रेशन का यहाँ पर ताल्लुक सेक्सुअल लिबरेशन से भी है और एक जो सेक्स सेग्रीगेटेड हमारी सोसाइटी है के, और इसमें फिर से हम इनडायरेक्टली रेप कल्चर तक आ जाते हैं, रेप विक्टिम ब्लेमिंग तक आ जाते हैं। मगर आदमी फ्रस्ट्रेटेड इस वजह से भी हैं क्योंकि उनसे यू नो वी आर कीपिंग देम अवे फ्रॉम देयर क्यूरियोसिटी एंड व्हेन दे कमिट क्राइम्स स्टिल व्हाट हैपेंस इज दैट वी वांट टू पुट अवे आवर चिल्ड्रन, वी वांट टू पुट अवे आवर वुमेन। अभी मैं 10 साल बाद पाकिस्तान आई हूँ और मैंने देखा है कि हमारी लड़कियों पर, मेरी कजन्स, मेरी बहनें, मेरी दोस्त हैं,
उन पे लेयर लाइक अब हिजाब की लेयर्स हैं फॉर मी दोस दैट इज जस्ट वन हिजाब बट द लेयर्स दे आर मल्टीप्लाइंग एंड दिस इज what it is causing. I'm not saying that, you know, we should start a sexual revolution. I think it would be quite impossible. But still, you know, trying to help men understand that you have to be respectful for women and not limiting their interaction is very, very important that you need to teach men. Again, you se murad, kabhi bhi hum aurte ya organization nahi hai, isme यू से मुराद और पूरे का पूरा मुआशरा या पूरे के पूरे इंस्टीट्यूट्स हैं जिन्होंने ये काम करने हैं उन्होंने सिखाना है आदमियों पे जिम्मेदारी डालनी है क्योंकि हम लोग इस जो ज़ुबान हम इस्तेमाल करते हैं ना हर चीज़ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होती है जिस तरह अभी डॉक्टर ताहिरा ने बोला था कि रेप होता है तो हम कहते हैं कि औरतों का कर दिया गया मगर हम ये नहीं कहते कि मर्द ने किया जब हम कहते हैं औरत पे जुल्म हो रहा है हम ये नहीं कहते मर्द जुल्म कर रहा है घर में तशद्दुद किसी भी तरह का होता है तो कहते हैं औरत की गलती होगी यू नो वी हैव गॉट ऑल दैट तो उस सब में मेन नीड टू टीच मेन नीड टू टीच देमसेल्व्स टू गेट आउट ऑफ दैट सेक्सुअल फ्रस्ट्रेशन बिकॉज दे डोंट गेट टू इंटरैक्ट विद वुमेन इन अ रिस्पेक्टफुल वे दे डोंट सी वुमेन इन एन अनऑब्जेक्टिफाइड ह्यूमनिस्टिक वे रियलिस्टिक वे दे गेट दिस मच फ्रस्ट्रेटेड एंड दे डोंट नो the line between being a human being and being a vicious wild animal they forgot all that and they need to work on that yes. yeah thank you very much akhlaq sahab kindly shortest way mein sawal kijiye kyunki abhi hame closing ki taraf jana hai unmute kar lijiye apne aap ko tamam doston ko tamam idhar jo bhi maujood hai sabko salam तो मेरे ख्याल में जो हमारी ख्वातीन इसमें बोली हैं बहुत ही ज़बरदस्त उन्होंने अपने एक्सपीरियंस और मेरे ख्याल में ये जो जितने भी उन्होंने एक्सपीरियंस अपने बताए हैं या जो भी उन्होंने बातें की हैं मैं नहीं समझता कि कोई हम में से ऐसा हो जो उससे नावाकिफ़ हो हमारे माशरे में ऐसा होता है लेकिन हैरान कन बात है कि यूरोप में हालांकि एक दो ख्वातीन ने कहा कि यूरोप में भी ऐसा है लेकिन किसी हद तक कम है तो यूरोप में ऐसा क्यों नहीं है मैं उसके लिए महसूस करता हूं कि इधर जो है ना कवानीन बहुत सख्त है इधर किसी की जरूरत नहीं है किसी के ऊपर आवाज़ा कसे ऐसे गुजरते हुए हमारी पाकिस्तानी ख्वातीन जो इधर बेल्जियम में हमारे साथ या यूरोप में रह रही हैं वो बहुत ईजी इधर महसूस करती हैं बाजार में जाते हुए कहीं भी उन्हें कोई किसी किस्म की खौफ नहीं होता हरासमेंट का डर नहीं होता लेकिन पाकिस्तान में है तो मैं समझता हूँ कि ताहिर अब्दुल्ला साहिबा ने बहुत ही ज़बरदस्त बात की है कि हमें ज़रूरत है माशरे में उधर एजुकेशन में इसको एजुकेशन में लाएं ताकि उधर स्टूडेंट से लेकर ऊपर तक जो है ना सबको पता हो कि दूसरों की इज्जत करनी है एहतराम करना है और जो है इक्वल राइट्स हैं सबके लिए और दूसरा जो मोहतरमा डॉक्टर ताहिरा काजमी साहब ने साहिबा ने बहुत अपने वर्किंग वुमेन के भी तजुर्बात को पेश करते हुए साथ ये कहा कि मर्द कुछ नहीं करते हमारे लिए तो मैं इस पर उनसे मुत्तफिक नहीं हूँ मैं समझता हूँ कि जितने भी अरेंजमेंट हैं इस सिलसिले के लिए क्योंकि सभी मर्द एक जैसे तो नहीं हैं इंसानियत और इक्वल राइट्स का जज्बा मर्दों में है और वो इसके लिए मुख्तलिफ किस्म के सेमिनार मुख्तलिफ किस्म के जो ऐसे प्रोग्राम जो है वो करते हैं और फिर जब भी पाकिस्तान में कभी भी होता है औरतों का डे उसके लिए भी मर्द जो है जाते हैं तो मैं समझता हूँ कि मर्द ऐसे भी हैं जो कि इसके लिए आवाज़ उठाते हैं और सबसे पहले अगर ऐसी कोई हरासमेंट होती है जब आप कहते हैं कि मर्द बोलते नहीं हैं तो सबसे पहले औरत को जो कि उसमें जिसके साथ ज्यादती की जा रही है उसको ज़रूर थोड़ी बहुत आवाज़ उठानी चाहिए ताकि उसकी हमायत में कोई मर्द बोल सके बाज़कात पाकिस्तान में ऐसा होता है कि अगर कोई मर्द उधर बोलने की कोशिश करता है तो उधर बहुत बड़ी लड़ाई का खतरा होता है एक जंग बनने का खतरा होता है इसलिए बाज़कात मर्द बजाते खुद चुप हो जाते हैं कि वो कहते हैं भाई तुम्हारी क्या लगती है तो सबसे पहले तो जिसके साथ ज्यादती हो उसको ज़रूर आवाज़ उठानी चाहिए और यही हमें जुर्रत देनी चाहिए ख्वातीन को कि वो अपने इस मसले के ऊपर आवाज़ उठाया करें चुप ना रहा करें शुक्रिया जी शुक्रिया बहर अखलाक साहब आपकी कुछ चीजें बिल्कुल दुरुस्त हैं लेकिन इस बात के ऊपर के आप
एक मजलूम से कहें कि वो आवाज उठाए जबकि उसे आवाज उठाने का सबक ही नहीं पढ़ाया जाता, तो ये बात बजा नहीं है। मैं चाहूंगा कि इसके ऊपर अनिला कमेंट करना चाह रही थी और फिर हमारी कुछ और दोस्त कमेंट कर सकते हैं ताकि हम क्लोजिंग की तरफ जाए। थैंक यू। मैं पैनलिस्ट की बात सुनी है और अभी तक जो सवाल भी सुन रही हूँ, मैं एक बात रिमाइंड कराना चाहती हूँ। We really need to understand our position and our power and our privilege. अगर हम खुद अपनी जात से शुरू करें, अपने घर से शुरू करें, अपने मोहल्ले से शुरू करें, either वो यूरोप में है या पाकिस्तान में है, then we can make. मैं हमारा जो कोली दोस्त है अफसनदार जो बलूचिस्तान से जो सवाल किया था, फिर उसने कमेंट भी दिया कि he does not think Pakistani community is that much mature. So how we can make sure we are mature? We will make sure जब हम बात करें और बात सुने और उस बात को समझने की कोशिश करें, is a long procedure. Like we need to stop this reproduction of sexual harassment. We need to talk about our son. We need to talk about our husbands. We need to give them awareness. What is sexual harassment? And it's not about गैरत और हया को जो हम जोड़ देते हैं ना, दैट कॉम्प्लेक्सिटी जो है ना कॉम्प्लेक्स वहां से शुरू होती है। और इश्ताक साहब आपने बात की कि यूरोप में नहीं है, तो नताशा और मेरा जो स्टैंडिंग पॉइंट है, वी आर टॉकिंग अबाउट दोज फैमिलीज हु आर माइग्रेटेड फ्रॉम दोज कंट्रीज एंड दिस सिचुएशन इज हैपनिंग इन देयर होम्स हियर इन यूरोप। वी आर नॉट कंप्लेनिंग अबाउट फॉर आर whole society, but we are complaining about our families, from our families who are living, Pakistani families jo yahan pe kar rahi hai owner killing, koi Dutch ya koi French aake nahi kar raha, uske maa baap hi usko bachchi ko maar rahe hain. We are complaining and we need to understand. Aur phir koi baat hoti hai, hum we are being creating a situation of us and them. Like ये मर्दों का इशू है और ये औरतों का इशू है। Like a few days ago we were again in New Woman Connector, we talk about how we can create resilience and how we create visibility of new role models. And this is the thing we think when we are talking about women's right, so सिर्फ हवातीन का इशू है और मर्दों का इशू है, नहीं, this is issue about our society, about our homes, about our family. So this is this I want to recommend and we really want to generate the sex education. हम समझते हैं vulgar है, it's not about that. It's about how we can teach our families, how we can teach our next generation what is good touch, what is bad touch, and how we need to stand about this touch. And this creates a whole history of reproduction of sexual harassment. Thank you so much. Thank you very much, Anila. मैं चाहूँगा, बहुत शुक्रिया ताहिर अब्दुल्ला, आप दिखा रही हैं। मैं चाहूँगा वहीद भट्टी साहब से कि फॉर्मल क्लोजिंग करें, लेकिन ये याद रहे कि ये फॉर्मल क्लोजिंग के बाद ये हमारी रिवायत है कि हम आधा घंटा मजीद अगर बैठना चाहें नेटवर्किंग के लिए या इनफॉर्मल क्वेश्चंस के लिए हम बात बैठेंगे, लेकिन उस वक्त रिकॉर्डिंग बंद कर दी जाएगी। तो मैं गुजारिश करूंगा वहीद भट्टी, प्लीज काइंडली। थैंक यू। क्या रह गया है कहने के लिए और क्या कहें इसकी, क्योंकि हम इसको क्लोजिंग कह रहे हैं लेकिन ये क्लोजिंग ना ही हो तो अच्छा है, क्योंकि ये चीज़ बिल्कुल चलती रहनी चाहिए। कुछ लोगों ने कमेंट किए कि भाई हम ये वाकई एक दिन की बात नहीं है, दो घंटे की बात नहीं है, ये एक साल की बात नहीं है, ये जद्दोजहद जो है ये कंटिन्यूस है, ये इसका तबकात से ताल्लुक है, इसका समाज से ताल्लुक है, इसका माशियात से ताल्लुक है, इसका तारीख से, ट्रेडिशन से, तो ये सब चीज़ें हमें उसमें देखनी होंगी। और बहुत सारे सवाल, मतलब आई वॉज सो टेम्प्टेड टू जम्प इन, क्योंकि आज कभी कभी ऐसा होता है ना कि आपको मर्द होने पे शर्मिंदगी होती है, वो मुझे थोड़ी सी इस वक्त हो रही है। तो क्योंकि जो बातें की हैं इन्होंने, दे आर सो शॉकिंग, यू नो देम, हम बहुत उसके बारे में जानते हैं, पढ़े हैं, क्योंकि हम इस किस्म के प्रोग्राम कराते रहे हैं। हमने कुछ अर्से पहले जबरी शादियों पर भी प्रोग्राम कराया था, उनकी जब कहानियां सुनी थी हम लोग कई रातें सो नहीं सके थे कि भाई इतनी दर्दनाक और खौफनाक कहानियां थी उन बच्चियों की जिनकी जबरी, और ये तमाम किस्से और कहानियां, और दिस इज नॉट इवन द टिप ऑफ द आइसबर्ग, नॉट इवन द टिप, क्योंकि जितनी तरीके से ये इस, तो इसके लिए वो सब ने कहा है, बहुत अच्छी बातें की हैं, तो इसमें मायूसी भी है, गुस्सा भी है, सब कुछ है, लेकिन उम्मीद भी बहुत है। देयर इज लॉट ऑफ होप कि वी कमिंग टुगेदर एंड टॉकिंग सो ओपनली on a platform
about this topic that gives me a lot of hope and also inspires us a lot together. Women who are sitting here, and so they are so bold and so brave to talk like this and share their story, and rightfully putting the burden on the shoulders of a lot of men. So I think, or मुझे मैं इसलिए भी ये कह सकता हूँ कि मैं जब मैं छोटा था पाकिस्तान में तो I went to schools together with girls. It was co-education. आजकल की नस्ल को शायद the new generation might be totally shocked to hear that there was ever a co-education in Pakistan. Yes, in schools, kindergarten schools, colleges, university. I went to schools with the girls together. It was no mystery. It was very normal to laugh with them, to joke with them, to go to school with them. They're coming to visit us, we going to visit them. So there was, and now we have mystified this whole thing and sexualized everything. क्योंकि अभी कुछ दिन पहले हेस्टर ने बड़ी एक मुझे मिसाल याद दिलाई थी कि वो किसी को लेने गए एयरपोर्ट पे, वो औरत पाकिस्तानी थी, आई थी. जब वो वहां पे उतरी तो वो अपने भाई से गले मिली, अपने बाप से गले मिली, अपनी बहन से गले मिली. अच्छा, जो उनका शौहर भी साथ खड़ा हुआ था जो लेने आया था, उसको सिर्फ दूर से हाई कर दिया. तो हेस्टर कह रही थी कि भाई ये क्यों नहीं गले, शौहर से गले नहीं मिली जो जिसके करीब तरीन जो है, तो क्यों? कि अगर वो उसको हाथ भी लगाती तो इट विल बी सेक्सुअलाइज्ड, के बेगैरत है, बेशर्म है, अपने शौहर को सबके सामने हाथ लगा रही है. तो इस हद तक उसको सेक्सुअलाइज कर, एंड देयर इज नो वंडर कि जो जो फ्रस्ट्रेशन मर्दों में वहां पे फिर पैदा हुआ है ये सेग्रीगेशन की वजह से. और इसके उसको जो अब कोई स्टेटिस्टिक्स बताती है कि जो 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 पोर्नोग्राफी है उसकी जो फिल्में वगैरह ये वो सब चलती हैं इंटरनेट वगैरह पे, द हाईएस्ट व्यूअरशिप इज इन पाकिस्तान, और इट इज वन ऑफ द हाईएस्ट. सो दैट शोज यू हाउ दे अप्रोच दिस होल रिलेशनशिप विद वुमेन. तो इसके इतने सारे एस्पेक्ट हैं, और किसी ने कहा राइटफुली कि बहुत कॉम्प्लेक्स है. तो मैं इसको बिकॉज वी हैव अ काइंड ऑफ ट्रेडिशन ऑफ मेकिंग अ फॉर्मल क्लोजर, बिकॉज आई कैन ऑनेस्टली गो ऑन फॉरएवर, एंड यू हैव बीन आई थिंक ग्रेट सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन टू अस. लेट मी जस्ट शेयर द स्क्रीन फॉर जस्ट रियली वेरी शॉर्ट फॉर्मल क्लोजिंग, बिकॉज यू हैव सीन इट. इज दैट ओके? Can you see that? Yes, sir. Yes. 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 Okay. I think we all have in different ways expressed that sexual harassment knows no boundaries. There is no age limit to it, and that's a boundary, because it could be a 5-year-old, it could be a dead person, it could be 80 years old. There is no limit to gender, to race, to nationality, to disability, to social position, or what she dresses, how she dresses. There is no such, I mean, whether she is dead or alive even. So we have seen there are no boundaries, there are no borders. And we have seen that sexual harassment can happen. I mean, looking at these stories or listening to these stories, it happens anywhere, anytime, in any location, and it has endless forms. I mean, I am sure if we all sat together and we said we are going to make an exhaustive list of all forms of sexual harassment, we will never, never, ever be able to make that. And the most acts are unnoticed and unreported. I mean, Tahira ji, theek keh rahi thi, if it is unnoticed, if it's even defended and laughed at, how can the victim even think of reporting it? And it comes down to a lot. I think one of the most fundamental issues is the unbalanced power and unbalanced relations and the roles of different genders in the society, which are defined by one gender. And it is so bad that this gender, even on one hand, the men say woman is an honor, but that they have honor in killing. But at the same time, they sanction rape as a punishment. Tahira Abdullah gave example, which was, I mean, I got goosebumps when I heard about those 15 young girls. They are used for revenge. I mean, exchange of girls or raping girls. They are used to dishonor some particular family or tribe. They are used as weapons in the war very widely. I mean, we are hearing continuously in the Middle East. Or it is just for fun. I mean, so we have people here who think, okay. That's fun. That's funny. Then what we can do, I think somebody said very rightfully, way forward, and we got lots of answers.
I think there are some small steps, not what we can do. I think what we must do and what we have to do. And Tairaji said the onus is on men. I absolutely agree. The more responsibility lies on men. You can say on all genders, yes, sure. But there was a research in France, and that is Europe, not Pakistan. 87% sexual offenses were done by men. 87%. And I'm sure Tahira Abdullah will agree that there might be 95% in Pakistan by men. So the onus comes on them. So what we have to do, we have to, as men, and if any man disagrees with me, either he should never ever talk to me again or is welcome to discuss, stop sexist behavior, objectifying and stereotyping women. You've got to stop that. Not even dream, not even as a fun, and not even as a joke. Change the blame the victim culture. Our first reaction, instinctive always, is ke tumne bhi kuch kiya hoga ya tumne ye pehna tha ya wo dupatta to nahi phisal gaya tha ye. And interrupt and discourage sexual jokes that belittle women. And we all get carried away because we are raised that way. There is the whole environment around us is that way, that we sometimes unconsciously take part in those sexual jokes and even repeat them. I think we've got to stop that. We got to become so conscious about these statements and jokes that belittle any gender. We should never do that. We should never try to justify or defend any kind of harassment, even wo ghurna, even if it's staring at someone and other person is feeling uncomfortable. Remember the definition of harassment, sexual harassment, we presented in the right up front or in the beginning. So no form, doesn't matter how mild it looks to men or to others, cannot be justified and cannot be defended. And I think we got to recognize that the sexual harassment will never end unless men become part of the solution, because they are biggest part of the problem. If they are not part of the solution, it is not going to happen. And last sentence, men don't need to protect, and protect in quotes, women. Just stop harassing them, they can protect themselves. And this is a very, very interesting actually area where wo kehte hain ke ye aurat ka muhafiz hai. Man is made to protect the woman. And even women say that. We had in our own discussion, some women saying that man is supposed to protect us. Now the question here arises is protect from whom? A very funny answer is protect from other men. So if they stop harassing them, if I am going to protect my sister and my wife from other men, and other men are going to protect their wives and sisters from me, hey, why don't we stop harassing so we don't have to protect each our own wives and brothers, sisters and all that. So I think, having said that, let me just go to the last slide. Again, a quote von Silissing. If you see harassment happening, speak up. So if you see harassment of any form anywhere happening, speak up. Being harassed is terrible. Having bystanders pretend that they don't notice is infinitely much worse. So this is where I'll end the official part of our presentation. And thank you very much to all participants, and in particular to our very brave and very knowledgeable panelists. We will, as Amir Rana said, that's also our tradition. We keep the lines open for another 30, 45 minutes. And please stay with the topic. Everyone is welcome to stay, or whoever wants to leave is also free. But let's use next 30 to 45 minutes to chat with each other, to get to know each other, questions we had in our mind, but we couldn't ask, because the time is always our biggest enemy in these kinds of discussions. So the floor is open to everyone, and thank you very much.